हेलो फ्रेंड्स, अ वेरी गुड आफ्टरनून टू एवरीबॉडी. कैसे हो प्यारे बच्चों? टुडे आई हैव डिसाइडेड, एक्चुअली एक तो स्टार्टिंग में ना देर वॉज सम फियास्को कि पहले आपका बॉटनी का होना है या केमिस्ट्री का होना है. तो दैट डिसीजन वॉज देन टेकन एंड देन इट टुक सम टाइम. तो आई डिसाइडेड कि आज पहले ये तीन चैप्टर्स हम लोग कर लेते हैं बिकॉज वन ऑफ द स्टूडेंट्स कॉल्ड मी अप एंड सेड सर पांच चैप्टर बचे हैं. तो मैंने कहा यार ये साइकोलॉजिकली प्रेशर ले गया है बच्चा शायद. तो आई थिंक वेन वील बी डन विद दीज थ्री चैप्टर्स विल बी साइकोलॉजिकली ऑन अ बेटर नोट सेइंग दैट कि दो चैप्टर बचे हैं. हालांकि वी डोंट कंसिडर दीज ऑल आर सेल्फ स्टडी चैप्टर एज पर विद्या मंदिर क्लासेस, बट इसके ऊपर कुछ एनिमेशन में दिखा रहा हूं और कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स और जो चीजें आपको समझानी है वो मैं आपको समझाऊंगा. ठीक है? हाँ जी, तो जरा मुझे एनिमेशन दे दीजिए प्लीज, स्मार्ट क्लास एनिमेशन. Give me the smart class animation, please. अभी शुरू कर, just a moment. Good evening, Nirmana Center. ये बहुत नीचे है यार, मुझे दिख ही नहीं रहा है. कौन सा स्क्रीन दिया तुमने? मतलब इतना नीचे कैसे देखूंगा मैं? इसको दिखाओ. हाँ दे दो एनिमेशन. साउंड चेक कर लो. It may be interesting to learn that carbohydrates are also called hydrates de carbon. The reason behind the carbohydrates getting this name is that they are a group of compounds containing hydrogen and oxygen in the ratio of 2:1, which is the same as that in water. Each saccharide unit is a polyhydroxyaldehyde or ketone. If the carbonyl group of sugar is an aldehyde, the sugar is called an aldose. On the contrary, if the carbonyl group is a ketone, the sugar is called a ketose. The 6-carbon sugar glucose, a hexose, is the most abundant monosaccharide in nature. More sugars occur in nature in the cyclic or ringed form. This ring structure is formed when the carbonyl group of a sugar reacts with the hydroxyl group on a distant carbon atom of the same sugar. The two linked carbon atoms are bridged with an oxygen atom in this structure. In a monosaccharide, the carbonyl carbon on oxidation forms a carboxyl group. Monosaccharides that can get oxidized, in turn reducing the mild oxidizing agents such as cupric and ferric ions, are called reducing sugars. These reducing sugars have free aldehydic and ketonic groups. All the monosaccharides are reducing sugars. Monosaccharides combine to form disaccharides, short-chain oligosaccharides or large polysaccharides by undergoing condensation reactions. Polysaccharides are polymers of sugars containing more than 10 monosaccharide units. Saccharides may have linear or branched chains.
Although both glycogen and cellulose are polymers of glucose, cellulose has linear chains and glycogen has branched chains. In a polysaccharide, the left end carbon of the chain is involved in forming the glycosidic bond. Therefore, the left end is a non-reducing end. The right end carbon, on the other hand, is free, and therefore, this is called the reducing end. Depending on the type of monomers that combine to form polysaccharides, polysaccharides may be homopolymers or heteropolymers. The homopolymers contain only one type of monomer, whereas heteropolymers have two or more different monomeric units. Starch, glycogen and cellulose are homopolymers of glucose. The peptidoglycan layer that makes up the bacterial cell envelope is a heteropolymer made up of two different monomeric units. Some polysaccharides, such as starch in plants and glycogen in animals, act as storage fuels, whereas others, such as cellulose and chitin, play structural roles. Cellulose is a component of plant cell walls, and chitin is present in arthropod exoskeletons. The hydroxyl group in sugars can be replaced by a host of other groups to obtain a wide range of sugar derivatives. Sugar derivatives are components of glycoproteins. Nucleotides, which make up the DNA and RNA, too, are sugar derivatives. Sugar derivatives play an important role in the working of the immune system, in development, blood clotting, among others. In this module, you have learned, sugar may either exist as chains or ring structures. Monosaccharides combine to form disaccharides, short chain oligosaccharides or large polymers, and polysaccharides by undergoing condensation reactions. Some polysaccharides like cellulose are linear chains, whereas others like glycogen are branched. Polysaccharides may be homopolymers or heteropolymers. Homopolymers have a single type of monomeric unit. Heteropolymers have two or more different monomeric units. Sugars also play structural roles. Cellulose, a polysaccharide of glucose, is a component of plant cell walls. बेटा तो आपने देखा कितना पार्ट है इसके अंदर. आप बोलोगे सर तो कुछ नहीं है, तो फैक्ट तो यही है. बट एनीवेज, अच्छा बिफोर दैट आई जस्ट थॉट कि एक बार आप लोगों से पूछ लूं, क्योंकि पी ब्लॉक में बड़ा एब्रप्शन सा हो गया था. पहले जो है वो हम कर रहे थे, वे बीच में ऑर्गेनिक घुस गई, अब मैं ये चैप्टर घुसा रहा हूँ. तो जस्ट वॉन्टेड टू टेक योर परमिशन फर्स्ट, इन चैप्टर्स को ले लें या जो दो तीन ग्रुप बचे हैं उसको खत्म करके फिर इसको ले लूं मैं, क्योंकि आज मेरी 3.5 घंटे की क्लास है आपके साथ. बताइए बेटा, शैल आई फिनिश, शैल वी डू दीज पार्ट्स और शैल आई यू नो टेक अप द पी ब्लॉक पार्ट? क्या लेना है? एनसीईआरटी मिली नहीं है यार मुझे अभी तक. एनसीईआरटी दे दो मेरे को.
नहीं नहीं आपने क्या डाला है ये सॉल्यूशंस नहीं डालने ना ये हटाओ ना एनसीईआरटी बुक फॉर क्लास 12th चलिए बच्चे कह रहे हैं सर पहले पी ब्लॉक खत्म कर लेते हैं सो लेट मी राइट ओवर हेयर ऑल्सो फोर्थ इज पी ब्लॉक इसको खत्म कर लेते हैं पहले चलिए तो टारगेट है हमारा दैट वी विल बी टचिंग द थ्री चैप्टर्स एज वेल ठीक है पहले चैप्टर हम पहले क्लास में इसको खत्म करके देन वी विल बी टचिंग दीज थ्री चैप्टर्स ठीक है तो आई विल बी शोइंग अभी शेयरिंग ऑल द इम्पोर्टेंट पॉइंट्स विच आर देयर मैं आई विल ट्राई कि थोड़ा नोट्स भी आप लोगों को दूं ताकि आप जब घर जाकर के एनसीईआरटी के साथ पढ़ें तो उसको आपका एक अच्छा रिविजन हो जाए ठीक है ओके यार ये तो गड़बड़ है देखो सीपत और बिलासपुर बिल्कुल पास पास में और बिलासपुर कह रहा है बायोमोलिक्यूल्स करा दो अभी मैं कैसे करूं मैं तो सीपत की बात मान के शुरू हो गया था बोलो भाई हाँ जी बाकी सेंटर नरवाना भी कह रहा है बायोमोलिक्यूल्स करा दो सीपत थोड़े से वोट इकट्ठे करो हैं सीपत सेंटर थोड़े से वोट चाहिए आपको यू नीड सम वोट्स अभी तो 2-1 से हार रहे हो आप लोग वैसे ये जो बायोमोलिक्यूल्स वाला पार्ट है ना काफी इंटरेस्टिंग है इसमें आप ये ना सोचें कि आपको इंटरेस्ट नहीं आएगा ठीक है ट्राई कर लो मेरे मतलब हम आज ही करेंगे बी ब्लॉक ऐसा नहीं है कि मैं कल पे जाऊंगा आज ही करेंगे इसमें ना मेरे को सिर्फ बतानी है कुछ कुछ चीजें और कुछ कुछ पढ़ाना है मुझे पता है कहां कहां आप लोग फंसेंगे जहां फंसेंगे वो मैं पढ़ाऊंगा बाकी चीजें मैं आपको बताऊंगा ये आपको रटना है करें एक बार ट्राई करें सीपत सेंटर बोलो एक साइकोलॉजिकल एज मिल जाएगा आपको बाकी और कुछ नहीं है तो आज भी करना है कल भी करना है आगे पीछे कभी भी कर लो बोलो वेटिंग फॉर योर रिस्पॉन्स बेटा थोड़ा जल्दी करेंगे जल्दी बताओ सीपत जल्दी बोलो बेटा जलंधर भी कह रहा है बायोमोलिक्यूल्स कर लेते हैं सर चलो अल्लाह भी कह रहे बायोमोलिक्यूल्स कर लेते हैं बायोमोलिक्यूल्स बायोमोलिक्यूल बेंस ओके चलो स्टार्टिंग विद द चैप्टर बायोमोलिक्यूल यार मेरी एनसीईआरटी अभी तक नहीं दी आप लोगों ने प्लीज जल्दी करें थोड़ा सा ये तो बेटा आपको समझ में आ ही रहा है कि बायो यू नो समथिंग रिलेटेड टू बायोलॉजी हम उन मॉलिक्यूल्स की बात कर रहे हैं जो मैंने एनिमेशन दिखाया उसमें आपको पता भी लग गया होगा कि सर ग्लूकोज की बात करेंगे फ्रक्टोज की बात करेंगे कार्बोहाइड्रेट्स बेसिकली उनकी बात कर रहे हैं फिर सर वाइटामिन की बात करेंगे फिर सर प्रोटीन्स की बात करेंगे फिर सर डीएनए की बात करेंगे खत्म बेसिकली कार्बोहाइड्रेट्स में क्या क्या होता है चार इंपॉर्टेंट टॉपिक्स होते हैं पहला क्या है कार्बोहाइड्रेट्स इस कार्बोहाइड्रेट्स के अंदर सबसे इम्पोर्टेंट जो होता है वो होता है आपका ग्लूकोज उसके अलावा तो कुछ टर्म्स हैं जो आप लोगों को पता होनी चाहिए ठीक है दूसरा होता है बेटा इसमें विटामिन्स तो विटामिन्स के अंदर हम लोगों को जो एसेंशियल अमीनो एसिड्स हैं उसकी बात करनी होती है फिर प्रोटीन्स होते हैं बेटा प्रोटीन में प्रोटीन के स्ट्रक्चर की हम लोग बात करते हैं टॉक अबाउट स्ट्रक्चर यहाँ पे एसेंशियल अमीनो एसिड्स के बारे में बताना है मुझे प्रोटीन में स्ट्रक्चर के बारे में बताना है और उसके बाद मुझे डीएनए और आरएनए के बारे में बताना है ये चार मोटी मोटी चीज है ठीक है ओके तो इसके ऊपर हम लोगों को काम करना है चलिए फटाफट से शुरू करते हैं राजेंद्र जी सर इतनी देर हो गई मुझे अभी तक एनसीईआरटी नहीं मिली है कहाँ दी हुई है मतलब उसको मैं कैसे देखूंगा कैसे इस पे दो ना अब चल तो गया
NCERT books likho, bas enter maar do. Ek minute madam. ये माउस दे दे मेरे को, ये घूम गया कहीं पे, हाँ आ गया ओके। हाँ जी, तो देखिए बेटा इसमें क्या दिया हुआ है, डिफाइन द बायोमोलिक्यूल्स लाइक कार्बोहाइड्रेट्स प्रोटीन्स एंड न्यूक्लिक एसिड, ठीक है, ये मेन चीज है। ओके, चलिए, तो सबसे पहले ठीक है, चलिए अब शुरू कर लेते हैं बेटा। देखिए यहां पर जब हम लोग बात कर रहे हैं डेफिनेशन की, तो कार्बोहाइड्रेट्स में बी डिफाइंड एज ऑप्टिकली एक्टिव पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड्स और केटोन्स और द कंपाउंड्स विच प्रोड्यूस सच यूनिट्स ऑन हाइड्रोलाइसिस। अच्छा, अब देखिए आप पूछेंगे सर इसमें से क्या सवाल पूछा जा सकता है, तो इसमें से एक वर्ड यहां पर ऐसा है जो कि आप लोगों को जेई एडवांस में या नीट में थोड़ा ज्यादा जिसकी पॉसिबिलिटी है हाई लेवल का क्वेश्चन अगर दे रहे तो उसमें दिया जा सकता है, और वो है ऑप्टिकली। यार ये माउस कहां भाग जाता है, यार माउस कहां चला गया, यार एक डेडिकेटेड माउस दे दो ना मेरे को, इधर उधर जाए ना वो। राजेंद्र हाँ आ गया, ये जो बेटा यहाँ पे ऑप्टिकली एक्टिव वर्ड दिया हुआ है ना, दैट इज दी मोस्ट इम्पोर्टेंट थिंग, और यही आप लोगों से पूछा जाता है। ये पेप हटा दो, बड़ा ऑड सा लग रहा है यार, छोटा सा पेप ना। हाँ बच्चे वैसे ही मेरी आवाज सुन रहे हैं, आई डोंट थिंक वी नीड अ पेप। ओके, सो द फर्स्ट पॉइंट इज दिस विच यू नीड टू अंडरस्टैंड, उनको बोल देना पेप हटा देंगे, ठीक है। नाउ अब इसमें क्या लिखा है, सम ऑफ द कार्बोहाइड्रेट्स विच आर स्वीट इन टेस्ट आर ऑल्सो कॉल्ड एज शुगर, ठीक है, फाइन, नथिंग टू डू ओवर हेयर। तो अब यहां पे आ गया क्लासिफिकेशन ऑफ, अच्छा इसमें लिखा है द मोस्ट कॉमन शुगर विच यूज इन आर होम्स एज सुक्रोज, शुगर प्रेजेंट मिल्क इज नोन एज लैक्टोज। ये बेसिक इन्फॉर्मेशन है जेई मेन्स और बेसिक नीट लेवल के जो क्वेश्चन हैं उसमें ये आप लोगों को पूछा जा सकता है, ठीक है। ओके, चलिए अब देखिए इसके अंदर यहां पे हमें लिखा हुआ है क्लासिफिकेशन ऑफ कार्बोहाइड्रेट्स में दैट दे आर मोनोसैकेराइड्स, ओलिगोसैकेराइड्स, पॉलीसैकेराइड्स। बेटा मोनो का मतलब होता है सिंगल, सैकेराइड्स मतलब सिंगल शुगर, यानी कि सिंगल पॉसिबल मॉलिक्यूल, हाइड्रोलिसिस
करने के बाद एक अगर मॉलिक्यूल आपको मिलता है जो लास्ट मॉलिक्यूल है उसको हम लोग बोलते हैं मोनोसैकेराइड्स, ठीक है। जब हम बोलते हैं डाइसैकेराइड्स तो डाइसैकेराइड का क्या मतलब हो गया बेटा, बोलो। डाइसैकेराइड का क्या मतलब हुआ, डाइसैकेराइड का मतलब ये हुआ कि वहां पर दो मॉलिक्यूल होंगे, ठीक है। अब ओलिगोसैकेराइड, अब ऐसे ही डाई ट्राई टेट्रासैकेराइड, अब ऐसे ही ओलिगोसैकेराइड की जब हम बात कर रहे हैं, देखो ये लिखा ना, दे आर फर्दर क्लासिफाइड एज डाइसैकेराइड ट्राइसैकेराइड टेट्रासैकेराइड एटसेट्रा डिपेंडिंग अपॉन द नंबर ऑफ मोनोसैकेराइड्स, ठीक है। दे आर टर्म्ड एज ओलिगोसैकेराइड्स। पॉलीसैकेराइड्स क्या होता है बेटा, कार्बोहाइड्रेट्स विच यील्ड अ लार्ज नंबर ऑफ मोनोसैकेराइड यूनिट्स ऑन हाइड्रोलिसिस आर कॉल्ड पॉलीसैकेराइड्स। इनके जो एग्जाम्पल्स है ना बेटा, ये आप लोगों को याद करना है, यू हैव टू रिमेम्बर दीज एग्जाम्पल्स। जैसे यहाँ पे लिखे ना स्टार्च, ग्लूकोज, ग्लाइकोजन, गम्स एक्सेट्रा, ये आप लोगों को याद करना है। ये याद रखना बेटा, पॉलीसैकेराइड्स आर नॉट स्वीट इन टेस्ट, हेंस दे आर ऑल्सो कॉल्ड एज नॉन शुगर्स। ये ऐसी ऐसी बातें इंपॉर्टेंट है बेटा। क्वेश्चन आ जाएगा विच ऑफ द फॉलोइंग इज अ नॉन शुगर, ओके। तो आपको पता है क्या करना है बेटा, बोलो। समझ में आ रही है बात, ओके। अब जरा नीचे आते हैं हम लोग, देखिए। अब मोनोसैकेराइड्स में बेटा क्या होता है कि आपको जो है ये डिपेंड करता है कि उसके अंदर एल्डिहाइडिक यूनिट है या फिर कीटोनिक यूनिट है। अगर एल्डिहाइड यूनिट है तो आप एल्डो शब्द का इस्तेमाल करते हैं, और कीटोनिक यूनिट है तो कीटो का इस्तेमाल करते हैं। अब अगर तीन कार्बन है तो ट्रायोज बोलोगे, चार हैं तो टेट्रोज, पांच बोलोगे तो पेंटोज, छह बोलोगे तो हेक्सोज, लाइक दैट, ठीक है। जैसे जब हम ग्लूकोज की बात करते हैं तो ग्लूकोज जो होता है वो एक एल्डो हेक्सोज होता है। क्या होता है, एल्डो हेक्सोज। समझ में आ रही है बात बेटा। अब देखिए इसके ऊपर क्वेश्चन क्या बनाया जा सकता है। अच्छा, उससे पहले छोटा सा पॉइंट और, थोड़ा सा ऊपर आएंगे। ये देखिए इसके ऊपर बहुत सारे क्वेश्चन आए हुए हैं। द कार्बोहाइड्रेट्स मे बी क्लासिफाइड एज ईदर रिड्यूसिंग और नॉन रिड्यूसिंग शुगर्स। All those carbohydrates which reduce Fehling's solution and tollens reagent are referred to as reducing sugar. All monosaccharides whether aldose or ketose are reducing sugar. Please remember about this particular part. ये बहुत important है बेटा, ठीक है। तो ये reducing sugar है। Disaccharides में क्या होता है, aldehydic और ketonic groups are bonded. These are non-reducing sugars. For example, sucrose, ठीक है। ये मैं बार बार repeat कर रहा हूँ बेटा, this part is very important. Please डू रिमेम्बर दिस पर्टिकुलर थिंग, ठीक है। चलिए बोर्ड दीजिए जरा मुझे। अब देखिए, अब यहां पर एनसीईआरटी में कौन सी ऐसी बात नहीं लिखी है जो कि आप लोगों से पूछी जा सकती है, देखना पड़ेगा ना। एनसीईआरटी में कौन सी बात लिखी है जो आप, मतलब यहां पर नहीं लिखी है लेकिन आप लोगों से पूछी जा सकती है, क्या? जनरल फॉर्मूला ऑफ कार्बोहाइड्रेट्स। अब आप बोलेंगे सर जनरल फॉर्मूला, ऐसा कुछ होता है? हाँ होता है। देखो जब क्वेश्चन बनाएंगे ना वो लोग तो ऐसे ही आप लोगों को परेशान करेंगे। CH2O1, ये देखो। अभी उसने बोला ट्राईओज है ना, तीन कार्बन है, ठीक है। तो एक सेकंड, ये 2X लिख देते हैं आप। काम करते हैं, इसको वाई रहने देते हैं, चेंज करूंगा फिर मैं आपको ऐसे। देखो बेटा इसमें कोई दिक्कत, CXH। अब बताओ इससे आप कौन कौन सा कंपाउंड बना सकते हैं, विच ऑल कंपाउंड कैन यू मेक यूजिंग दिस, बोलो। देखो C6H2O6, ये क्या बना, C6H12O6। ये किसका फॉर्मूला है, ग्लूकोज का, और साथ ही साथ फ्रक्टोज का,
दोनों का सेम फॉर्मूला है, बोलो फाइन। ये मोनोसैकेराइड्स का आपका फॉर्मूला। अब इसमें एक इशू और आ जाता है बेटा, आप अगर देखें, आप यहां पर ये भी कर सकते हैं C2H2O होल ट्वाइस, ये किसका फॉर्मूला है ध्यान से देखो, फॉर्मिक एसिड का, किसका फॉर्मूला है ये फॉर्मिक एसिड का, देख लो यही फॉर्मूला होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए, होना चाहिए। लेकिन क्या ये कार्बोहाइड्रेट है, ये नहीं है कार्बोहाइड्रेट, ठीक है। तो इस बात का ध्यान रखना, ये इसी मैंने ये बात आपको इसलिए बताई क्योंकि इसी तरीके से वो क्वेश्चन आप लोगों से पूछेंगे, दे विल गिव यू सम फॉर्मूला, दे विल आस्क फॉर सम एक्सेप्शंस, सो यू नीड टू नो, एंड नाउ यू ऑल्सो वुड बी अप्रिशिएटिंग दिस पार्ट। एनसीईआरटी दिखाएंगे, एनसीईआरटी दिखाएंगे जरा प्लीज। ये देखिए क्यों यहां पर वो ट्रायोज से शुरू कर रहा है, व्हाई ही इज स्टार्टिंग फ्रॉम ट्रायोज, व्हाई इज नॉट स्टार्टिंग फ्रॉम एनीथिंग एल्स। समझ में आ रही है बात बेटा, ओके अच्छा। दूसरी बात बेटा, यहां पर जो नहीं बताई गई है पूरी डिटेल में बोल दीजिए, वो है ऑप्टिकली एक्टिव पॉलीहाइड्रोक्सी कंपाउंड बोला जाएगा इनको। अब आप बोलेंगे सर पॉलीहाइड्रोक्सी मतलब इनमें एक से ज्यादा OH ग्रुप्स प्रेजेंट होते हैं बेटा, दे आर हैविंग मोर देन वन OH ग्रुप। सीपर सेंटर बेटा मैंने आपका मैसेज पढ़ा अभी, आई कैन अंडरस्टैंड कि आपको ये लग रहा होगा, बट बिलीव यू मी आज सेकेंड हाफ में मैं पी ब्लॉक खत्म करके ही रहूंगा, वेदर इसका जितना पार्ट खत्म होगा हो जाएगा, मैं सेकेंड हाफ में यानी सेकेंड जो क्लास है उसमें आई विल फिनिश द पी ब्लॉक पार्ट, ठीक है। दैट्स माई प्रॉमिस टू यू। आई नो मैं थोड़ा सा कर रहा हूँ, लेकिन क्या होता है ना बेटा, कुछ बच्चे हैं जो थोड़ा सा परेशान है इस बात को लेकर के, हालांकि आप तो समझदार हो, आप जानते हो कि सर ये तो सेल्फ स्टडी वाले चैप्टर हैं, इसमें क्यों ज्यादा टाइम लगाना, ये तो हम खुद भी कर सकते हैं। बट कुछ बच्चे होते हैं जो थोड़ा सा डर जाते हैं कि नहीं सर अभी तो सर ये बच्चे हैं, तो अननेसेसरी पैनिक होगा, वो थोड़ा गलत है। तो मेरा इसीलिए ये मैंने इसीलिए इस चीज को पिक किया कि थोड़ा सा रिलैक्सेशन हो जाता है बच्चों में, सर चलो ठीक है ये हो गया। जैसे लास्ट क्लास में मैंने एनसीईआरटी का वो बैक एक्सरसाइज के क्वेश्चन लिए, एक दो क्वेश्चन मुश्किल से आए, लेकिन एक साइकोलॉजिकली आप लोगों को लगा रहे हाँ यार सर ने ले लिया एनसीईआरटी और कोई दिक्कत नहीं है, तो अभी कोई भी और क्वेश्चन आएगा तो हम सर से पूछ लेंगे। तो ये थोड़ा सा जो है ना उस तरीके से आप मेरे साथ कॉपरेट करो बेटा, ठीक है ओके। देखो बेटा यू कैन टेक डिफरेंट वैल्यूज ऑफ एक्स एंड वाई, आप यहां पर एक्स और वाई की डिफरेंट वैल्यूज ले सकते हो, लेकिन नॉर्मली x इज इक्वल टू y, जैसे C12H22O11 आ गया, मान लीजिए सुक्रोज आ गया, तब क्या करोगे, ठीक है फाइन। तो ये जो फॉर्मूला है दिस बेसिकली इज फॉर द मोनोसैकेराइड्स, मोनोसैकेराइड कार्बोहाइड्रेट्स के लिए इसको जनरली यूज किया जाता है, क्योंकि जब डाइसैकेराइड बनता है तो क्या होता है, एक वाटर उसमें से निकल जाता है। देखो अभी बता देता हूं, जैसे ये है C6H12O6, अब देखो C6H12O6 प्लस C6H12O6, तो हमने क्या किया, हमने बोला भाई ये काम कर, तू तो हाइड्रोजन दे दे, इसको बोला भाई तू ऑक्सीजन दे दे, ठीक है। अब देखो यहां से आपने क्या निकाल लिया बेटा, H2 निकाल लिया और O निकाल लिया, तो अब देखो क्या बचा, टोटल कार्बन कितने बचे C12, हाइड्रोजन देखो यहां से दो निकल गए 10 और ये 12 तो 22, ऑक्सीजन 6 यहां से एक निकल गया तो 5 यानी 11 को 11, देखो आ गया कि नहीं आ गया, आ गया साथ में प्लस H2O, तो H2O निकल जाएगा ना बेटा, अभी समझ में आई बात, बोलो क्लियर है, बोलो भाई समझ में आ रही है बात। तो ये मैं आप लोगों को बोल रहा था, जैसे ये स्ट्रक्चर है मेरे पास, ठीक है। अब आप देखिए बेटा ये जो कार्बन है, ये कार्बन कायरल नहीं है क्या, बोलो, इसके पास एक तरफ H है, एक तरफ OH है, एक तरफ CH2O है, एक तरफ ये पूरा ग्रुप, तो दिस इज कायरल। सेम वे आप देखिए ये भी कायरल है, सेम वे आप देखिए ये भी कायरल है, सेम वे आप देखिए ये भी कायरल है,
तो एक दो तीन चार पांच, पांच OH है तो पॉलीहाइड्रोक्सी हो गया, ऑप्टिकली एक्टिव है। अभी सब बोलो समझ में आया कंपाउंड के नहीं आया था, ये सब समझा दूंगा क्या कैसे बनता है, एवरीथिंग वुड बी क्लियर टू यू। बोलो बेटा ठीक है ओके। अच्छा इसमें जी मेन में क्या क्वेश्चन पूछा गया है, कार्बोहाइड्रेट्स में कौन से फंक्शनल ग्रुप्स प्रेजेंट होते हैं, आंसर बताओ फटाफट, चलो जल्दी से क्विक क्विक। आप लोग सर ऐसे क्वेश्चन पूछते हैं, हाँ कार्बोहाइड्रेट्स में कौन कौन से फंक्शनल ग्रुप्स होते हैं जल्दी बताइए, देखो बोर्ड पर आपके सामने लिखा हुआ है आंसर, जल्दी बताओ। वेरी गुड, बिलासपुर सीपत सबने सही जवाब दिया है। द आंसर इज कीटोन्स एंड कीटोन्स एंड कीटोन्स और एल्डिहाइड्स एंड हाइड्रोक्सिल ग्रुप। ठीक है चलिए, यार ये माउस कहां गया, आ गया भाई आ गया, चलिए ये दे दीजिए। अब देखिए बेटा सबसे पहला है हमारे पास ग्लूकोज, ठीक है। अब ग्लूकोज की ये देखो प्रिपरेशन तो खैर बहुत सिंपल है, सुक्रोज में आपने पानी डाल दिया, ग्लूकोज और फ्रक्टोज मिल गया आप लोगों को, ठीक है। दूसरा स्टार्च या सेल्यूलोज को हाइड्रोलाइसिस कर दिया, उससे भी हमें ग्लूकोज मिल गया, ठीक है। ये दो मेथड ऑफ प्रिपरेशन है, फाइन। नॉर्मली इनसे चीजें नहीं पूछी जाती है, ज्यादा इंपॉर्टेंट बात क्या है बेटा, ये आपको जो दिख रहा है ना, अब देखिए लिखा हुआ ग्लूकोज इज एन एल्डोहेक्सोज, मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया था, एंड इज ऑल्सो नोन एज डेक्स्ट्रोज। अब डेक्स्ट्रोज क्यों बोला जाता है मैं आपको बताऊंगा, आप पहले ये जो आपके पास एक दो तीन, पहले वाला क्या था हमारे फॉर्मूला, ये एसिटाइलेशन ऑफ ग्लूकोज एंड ऑक्सीडेशन विद नाइट्रिक एसिड, ठीक है। ये छह रिएक्शन बेटा लिख लीजिए अपनी कॉपी में फटाफट, चलिए इनसे जरूर एक क्वेश्चन पूछा जाता है, तो कृपया करके ये छह रिएक्शन आप अपनी कॉपी में फटाफट लिख लें। लिख लिया। अब बेटा डेक्स्ट्रोज जो है दैट इज अ नेचुरल शुगर, जो नेचुरल शुगर होती है उसको डेक्स्ट्रोज नाम भी दिया जाता है, ठीक है ओके। तो पहली रिएक्शन क्या है बेटा, एच आई क्या होता है, रिड्यूसिंग एजेंट। तो देखिए बेटा एच आई ने क्या किया, सारे एल्कोहलिक ग्रुप और एल्डिहाइडिक ग्रुप को न्यूट्रलाइज सॉरी रिड्यूस कर दिया है, द एल्कोहलिक ग्रुप and the LDHD group is reduced to form a normal hexane. I hope this point is clear to everybody. Second case में देखिए हमने क्या किया है, इसका reaction कराया hydroxyl amine के साथ। तो आप ध्यान से देखिए बेटा reaction क्या हो रहा है, जो aldehyde है याद करिए हमने पढ़ा था the reaction of aldehyde with functional derivative of amines. यही पढ़ा था ना, फंक्शनल डेरिवेटिव ऑफ अमीन्स के साथ रिएक्शन हमने इसका पढ़ा था, ठीक है, एडिशन एलिमिनेशन रिएक्शन जिसको बोलते हैं, ओके फाइन। ओके इसी में जो दूसरा केस है जहां पर HCN का रिएक्शन है, ये न्यूक्लियोफिलिक एडिशन है और आप देख रहे हैं कि पहले कार्बन के साथ CN लग गया है
और आप जानते हैं कि अगर आपने CN का हाइड्रोलाइसिस कराया तो बेटा वो कार्बोक्सिलिक एसिड बन जाएगा, राइट? ठीक है बेटा, फाइन। ओके, नेक्स्ट देखिए, ये अभी एक दो साल पहले ये पूछा गया था, द रिएक्शन ऑफ ग्लूकोज विद ब्रोमीन वाटर। रिएक्शन ऑफ ग्लूकोज विद ब्रोमीन वाटर, बेटा ब्रोमीन वाटर एक माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है जो कि एल्डिहाइडिक ग्रुप को कार्बोक्सिलिक एसिड में कन्वर्ट कर देता है, एंड दिस इज टर्म्ड एज ग्लूकोनिक एसिड। दिस इज टर्म्ड एज ग्लूकोनिक एसिड, ठीक है? ये लिख लिया है बेटा रिएक्शन आप लोगों ने, जल्दी बताइए येस और नो। आई वॉन्ट टू बी प्लीज बी क्विक ऑन द व्हाट्सएप बेटा, थोड़ा जल्दी करेंगे ना। ठीक है, चलिए नेक्स्ट वाले पर चलते हैं हम। अच्छा, इन द मीन टाइम आप में से किसी ने क्वेश्चन किया नहीं, जय सुतीर्थ, मैं एक्सपेक्ट कर रहा था कि तुम मुझसे क्वेश्चन करोगे कि सर ये आपने एल्डिहाइड और कीटोन दोनों को ही आपने रिड्यूसिंग शुगर बना दिया, लेकिन जो टॉलरेंस और रिएजेंट है या जो फेलिंग सोल्यूशन है वो तो सिर्फ एल्डिहाइड को रिड्यूस करता है, सॉरी ऑक्सीडाइज करता है, तो कीटोन को कैसे ऑक्सीडाइज करेगा? किसी के दिमाग में आई ये बात? बोलो भाई कि सर एल्डिहाइड तो ऑक्सीडाइज हो जाते हैं फेलिंग सोलन से, ये कीटोन कब से होने लगे? बोलो, क्या बात है, क्या बात है, वेरी गुड सीपा सेंटर, वेरी गुड, फैंटास्टिक बेटा, बिल्कुल सही जवाब दिया। अगर कीटोन के अल्फा कार्बन पर OH लगा हुआ हो, यानी अल्फा हाइड्रोक्सी कीटोन हो, तो वो भी टॉलरेंस और फेलिंग सॉल्यूशन दे देता है। वेरी गुड, बहुत अच्छे बच्चा, ठीक है? तो आपको समझ में आ गया ना रिड्यूसिंग शुगर क्यों है? भाई सीधी सी बात है, अगर या तो एल्डिहाइडिक ग्रुप है या फिर उसके पास एक अल्फा हाइड्रोक्सी कार्बोनाइल है, तो दोनों में से कोई एक केस है जिसकी वजह से वो रिड्यूसिंग शुगर कहलाता है। जहां पर जब डाइसैकेराइड बना रहे हो तो वहां पर क्या हो रहा होगा, ये जो एल्डिहाइडिक या कीटोनिक या कार्बोनिल ग्रुप जो है वही खत्म हो रहा होगा। अब क्यों ऐसा हो रहा होगा वो मैं आपको पढ़ाऊंगा। बोलो बेटा, क्लियर हुआ ये बात सबको? बोलो बेटा,
छोड़ देना बोर्ड. यस, तो बेटा एक बार रीट्रेट कर देते हैं. एल्डिहाइडिक ग्रुप होना चाहिए या ये होना चाहिए, ठीक है. ठीक है, या फिर ये है बेटा हेमी एसिटल. ये क्या हो जाएगा? हेमी कीटल. अगर ये चारों में से कोई भी ग्रुप प्रेजेंट है तो आपको जो टॉलरेंस रिएजेंट है या जो फेलिंग सॉल्यूशन है वो टेस्ट दे देगा बेटा. ठीक है, नॉर्मली जब आप टॉलरेंस रीजन करते हैं तो सिल्वर मिरर बनता है बेटा, ये ध्यान रखिएगा. द सिल्वर मिरर नीड्स टू बी फॉर्म्ड, है, जिसमें सिल्वर मिरर बना वो रिड्यूसिंग शुगर होगा. ठीक है, चलिए. अब देखो बेटा, कई बार ना ऐसे सिंपलेस्ट पूछ लेते हैं. हम लोग क्या है, इस सब चीजों पे ध्यान देते नहीं है, इसीलिए जो एग्जामिनर है ना वो इसी पर क्वेश्चन पूछ लेते हैं. जैसे देखो, मैं आपसे भी पूछ लू, बताओ सिंपलेस्ट ट्रायोज क्या होता है, या एल्डो ट्रायोज बोल देता हूँ, बताना जरा कौन सा होता है. देखो अभी एकदम से आपसे मैंने क्वेश्चन पूछा, क्वेश्चन बहुत आसान है. लेट मी सी हाउ मेनी पीपल कैन आंसर. सिंपलेस्ट एल्डो ट्रायोज क्या होगा, बताओ जल्दी से बताओ. कोई बता सकता है मुझे व्हाट वुड बी द सिंपलेस्ट एल्डो ट्रायोज? देखते हैं कौन बता पाएगा, जल्दी करेंगे. नहीं पता, इस तरीके से हम लोग फंस जाते हैं बेटा. ठीक है, ये स्ट्रक्चर होता है बेटा, इसको देखो. देखो तीन कार्बन आ गए, बोलो. ठीक है, इसका क्या नाम है? ग्लिसरल्डिहाइड. इनफैक्ट अब आपको मजे की बात बताता हूं, ये जो सिंपलेस्ट ग्लिसरल्डिहाइड होता है ना, यानी सॉरी सिंपलेस्ट एल्डोट्रायोज होता है, यहां पर देखिए दोनों OH राइट हैंड साइड पर हैं, दोनों OH राइट हैंड साइड पर हैं, तो इसका नाम रखा जाता है कैपिटल L है, ये स्मॉल L नहीं है, ध्यान देंगे. This is L glyceraldehyde.
आपको ना आगे भी पढ़ने को मिलेगा एल ग्लूकोज डी ग्लूकोज, वो एल ग्लूकोज डी ग्लूकोज इसके बेसिस पर डिपेंड करता है कि अगर OH सेम है कि नहीं। अगर ये इस तरीके से आ गया अगर मान लीजिए इस तरीके से आ गया तो क्या होगा बेटा इसका, बोलो ये डी ग्लूकोज है, सॉरी अगर इस तरीके से आ गया तो इसका नाम क्या होगा एल ग्लिसरल डी है, क्या नाम होगा एल ग्लिसरल डी है, ठीक है। देखो इसको याद करने का तरीका, मैं पहले याद खुद करता था, मैं खुद ही भूल गया इसमें। देखो इसको याद करने का तरीका क्या है, यहां देखो ठीक है, ये क्या बन गया L, अगर L के एक एंड पर CHO दूसरे एंड पर OH ऐसे आ जाए तो ये L, अब OH को देखिए क्रॉस में देखिए, इस L को ध्यान में रखो बस, ये L ध्यान में रखो ठीक है, तो ये L ग्लिसरल डिहाइड होता है, क्लियर है। इलाहाबाद बेटा सिंपलेस्ट जो है उसका क्या मतलब होगा भाई, मिनिमम तीन कार्बन वाला एक जो मोनोसैकेराइड यूनिट है वही तो सिंपलेस्ट होगा, बोलो होगा कि नहीं होगा, समझ में आ रही बात बेटा। अच्छा अब ऐसी चलो फटाफट बता दो, सिंपलेस्ट एल्डो हेक्सोस क्या हो जाएगा, ये सारे मैं आप लोगों को क्वेश्चंस बता रहा हूं जो आप लोगों से पूछे जा सकते हैं एग्जाम में, ये हो जाएगा ग्लूकोज ठीक है, एनसीईआरटी से जो मैंने बताना है वो भी बता रहा हूं और जो मेरे इनपुट्स हैं साथ साथ में वो भी मैं देता जा रहा हूं आप लोगों को। सिंपलेस्ट कीटो हेक्सोस ये फ्रक्टोज ठीक है बेटा, ये जो डीएल कॉन्फ़िगरेशन है ना इसको रिलेटिव, एक होती है ना एब्सोल्यूट कॉन्फ़िगरेशन, ये रिलेटिव कॉन्फ़िगरेशन होती है, जो बच्चे बायोलॉजी के हैं वो काफी बार इसको देखते होंगे, डी ग्लूकोज लिखा है एल ग्लूकोज एल कुछ लिखा है, ये एल डी होता है बेटा याद रखिए, एब्सोल्यूट नहीं होती है रिलेटिव होती है एक दूसरे को देख करके। बिलासपुर बेटा देखो सिंपल, ये L, इस L को ध्यान में रखो, इस L पे OH इज ऑन द L बना लो, एक एंड पे CHO एक एंड पे OH, अब इसके लेफ्ट पर OH होना चाहिए तो ये लीवो रोटेटरी हो जाएगा, और इसको ध्यान रखना इस पे जैसे क्वेश्चन आएगा ना ये ऐसे पूछेंगे, देखो ऐसे लिखा जाएगा, ये इस तरीके से लिखा जाता है, जैसे आप लोगों ने ये भी पढ़ा होगा D प्लस ग्लूकोज, बोलो बायोलॉजी वाले स्टूडेंट्स बेटा आप लोगों ने पढ़ा है कि नहीं पढ़ा है, वो इस तरीके से है पढ़ा है, तो ये प्लस साइन क्या है, ये है डेक्स्ट्रो, जो कि ये बोल बताता है कि प्लेन पोलराइज लाइट जो है दैट इज रोटेटेड इन द टुवर्ड्स द राइट, ये क्या है ये लीवो है, लीवो रोटेटरी, ये क्या बताता है कि प्लेन पोलराइज लाइट किस तरफ रोटेट हुआ टुवर्ड्स द लेफ्ट, और ये एल और डी क्या है ये एब्सोल्यूट कॉन्फ़िगरेशन,
इस एल का मतलब क्या होगा, इस एल का मतलब ये ओ एच यहाँ पे होगा, ये ओ एच यहाँ पे होगा, और डी का मतलब क्या है बेटा, ये ओ एच यहाँ पे, ये ओ एच यहाँ पे। क्लियर है? बोलो भाई, समझ में आया यहां तक? किसी को कोई डिफिकल्टी मुश्किलटी है तो बताओ। पीपीएल मतलब प्लेन पोलराइज लाइट बेटा। कैसी बातें कर रहे हो यार, पीपीएल मतलब प्लेन पोलराइज लाइट। हो गया? चलिए अब जरा ये दे दीजिए यार। वेरी गुड वेरी गुड। अब देखिए, नाउ सी, अब ये है आपके पास ग्लूकोज का स्ट्रक्चर। ये जो बीच में दिया हुआ है टू, दिस इज द स्ट्रक्चर ऑफ ग्लूकोज, सॉरी वन, दिस इज रिप्रेजेंटेड एज ग्लूकोज। ये आपके सामने है, ये एक को आपने सीएचओ को अगर आपने ऑक्सीडाइज कर दिया तो ये ग्लूकोनिक एसिड बन जाता है, और नीचे वाले को भी अगर आपने ऑक्सीडाइज कर दिया यहां पर तो ये सैक्रिक एसिड बन जाता है। ठीक है, देखिए ये जो मैं आपको बता रहा था ग्लिसरलडिहाइड वाला, ठीक है, ये डी और एल वाला जो पॉइंट मैंने आपको बताया रिलेटिव कॉन्फ़िगरेशन वाला, ये आ गया आपके पास। ठीक है, अच्छा चलिए, ये ग्लिसरलडिहाइड, ये आ गया हमारे पास ग्लूकोज का स्ट्रक्चर। अब यहां पर इस ग्लूकोज के स्ट्रक्चर को जरा हम लोग स्टडी करते हैं। अब देखिए यहां पर क्या है, ये ग्लिसरलडिहाइड दे दिया, लेकिन आपको ये बताया ही नहीं यार ग्लिसरलडिहाइड में तीन कार्बन है, यहां सीधा छह पर आ गए। तो अब एग्जामिनर आप लोगों से क्या पूछ सकता है, एग्जामिनर आप लोगों से क्या पूछ सकता है बेटा? देखिए एग्जामिनर जो है उसकी टेंडेंसी ये होती है कि भाई बच्चा जो पढ़ के उसको लगे ना कि हाँ यार यही तो है और क्या करना है, और तो कुछ है ही नहीं इसके अंदर। ठीक है, बस उस चीज से पूछो ताकि बच्चे को एकदम से शॉक लगे। अब बोर्ड दे देना जरा, ताकि बोर्ड दे दीजिए बच्चे को, थोड़ा शॉक लगे, अरे यार ये क्या है, ये तो पढ़ा ही नहीं हमने, ये तो सर ने बताया नहीं था, ये क्या था। अब देखो, अब सिर्फ ग्लिसरलडिहाइड अभी आपने देखा एनसीईआरटी में था, तो वो क्या है ट्रायोज। अब ट्रायोज से सीधा कहां चला गया, हेक्सोज के ऊपर चला गया। ठीक है, अच्छा एक चीज मैं थोड़ा सा बीच में ब्रेक ले रहा हूं, आप ऑब्जर्व कर रहे हैं मेरी इस बात को कि मैं इस चैप्टर के बीच में जो गैप्स हैं जहां से क्वेश्चन पूछ सकते हैं उस पर कॉन्सेंट्रेट कर रहा हूं। बोलो, अरे मेरा पढ़ाने का तरीका समझ में आ रहा है आप लोगों को? दैट व्हाट इज इट आई एम ट्राइंग टू डू। ये आप ऐसा समझ लें कि लाइन बाय लाइन ये चैप्टर को रटना है, यू हैव टू मग अप द चैप्टर लाइन बाय लाइन। मैं तो पढ़ने का तरीका बता रहा हूं, इस पर क्वेश्चन कैसे आएंगे वो बता रहा हूं आपको, और क्वेश्चन बेहद सिंपल आता है, बेहद सिंपल आता है, लेकिन क्या होता है कि हमारा ध्यान ही नहीं जाता उस तरफ, अच्छा ये था हमने देखा नहीं, तो वो एटीट्यूड आपके अंदर मैं पुश करने की कोशिश कर रहा हूं। एम आई क्लियर विद दिस पार्ट? ठीक है, पक्का सबको समझ में आ रहा है? सीपर सेंटर बेटा बोलो, आ रहा है, क्लियर हो रहा है, कोई इश्यू तो नहीं है? सीपर सेंटर बोलो बेटा फटाफट, ग्रेट। चलिए अब देखिए क्या क्वेश्चन पूछा जाएगा आपसे। जैसे मान लीजिए मैंने आपको दे दिया एल्डो टेट्रोज, ये दे दिया मैंने आपको। अब मेरा सवाल क्या है आपसे इसमें कि इस एल्डो टेट्रोज के अंदर नंबर ऑफ स्टीरियो आइसोमर्स निकालो। आपको हैं क्या सर? हाँ भाई, नंबर ऑफ स्टीरियो आइसोमर्स निकालो। बोले सर ये तो चीटिंग है सर, ये तो पूरे चैप्टर में कहीं दे नहीं रखा था। बस यही तो बात है, इसीलिए तो पूछा है। तो कैसे निकालेंगे नंबर ऑफ स्टीरियो आइसोमर्स इन केस में? देखो बेटा इसमें क्या होता है कि जैसे ये आपका एल्डो है तो ये सीएचओ ग्रुप हो गया, ओके,
ये यहाँ पर लग गया आपका OH, यहाँ पर लग गया आपका OH, ये CH2 आ गया और ये लग गया आपका OH, ठीक है। अब देखो ऐसे स्ट्रक्चर मैंने क्यों बनाया, क्योंकि अब तक सिंपल सिंपल बनाता आ रहा था ना, तो ये तो सब बना लेंगे। जैसे ही आया सर ये क्या, अब इसके ऊपर अगर मैं ऐसा बोल दूं कि देखो बेटा ये कायरल और ये कायरल, तो आधे बच्चे तो ये सोच में पड़ जाएंगे, सर आपको कैसे पता चला सर। तो आधे बच्चे तो इसका क्या करेंगे, एक्सपेंडेड स्ट्रक्चर बनाने की कोशिश करेंगे। तो बेटा इतना टाइम थोड़ा ना एग्जामिनेशन हॉल में कि आप स्ट्रक्चर बनाते रहो, यही समझना है आपको। देखो ये कार्बन है, ठीक है, यहां पे एक एक स्ट्रक्चर बना के बता रहा हूं बस, ताकि आपको समझ में आ जाए, क्लैरिटी आ जाए। ये देखो इस कार्बन के ऊपर दो OH आ गए, तो ये तो कायरल होगा नहीं। अब ये कायरल है, कार्बन है, ये कायरल है, बिकॉज एक तरफ OH, एक तरफ OH, एक तरफ। अभी समझ में आ गई। तो नंबर ऑफ स्टीरियो आइसोमर्स आपसे जब पूछेगा तो उसका फॉर्मूला होता है 2^n, वेयर व्हाट इज n, n इज नंबर ऑफ कायरल कार्बन। तो इसके कितने स्टीरियोआइसोमर हो जाएंगे बेटा, चार। बोलो बेटा मुश्किल है सिंपल है, बोलो। ठीक है, अब देखो, अब मान लीजिए हम लोग बनाते हैं डी एल्डो टेट्रोस, ठीक है। अब देखो मैं बोलूं बनाओ, क्या बनाएं सर, बेटा डी एल्डो टेट्रोस बनाओ। सर कैसे सर, कैसे बनाए? हाँ अब देखो, हम सीधा ग्लूकोज में कूद जाते हैं कि ग्लूकोज का स्ट्रक्चर बनाओ। अरे भाई पहले तीन कार्बन वाले का स्ट्रक्चर बना ले यार, चार का बना ले, तब तो छह का बनाएगा। सीधा कूद जाते हैं छह पर, फिर क्या होता है, फिर हमें लगता है यार ये तो बड़ा मुश्किल है, समझ में नहीं आ रहा है। बहुत सिंपल सी बात है, एल्डो मतलब एल्डिहाइड, एल्डिहाइड कभी कभी बीच में होगा नहीं होगा, तो पहला कार्बन क्या होगा, एल्डिहाइड। तो भैया पहला कार्बन लगा लो ना एल्डिहाइड, ये लो एल्डिहाइड होगी। टेट्रोज यानी चार कार्बन, तो दूसरा तीसरा चौथा, ठीक है। डी लिखा हुआ है, इसका मतलब यहां पर भी OH होगा, ये CH2 और यहां पर भी OH होगा। बोलो बेटा ये बात समझ में आ रही है, बोलो भाई ये बात समझ में आ रही है। क्लियर है? अच्छा अब क्या बचा आपके पास, मान लो ये H, OH, H। अब देखो ये ग्रुप आ गया, ठीक है, तो इसका नाम क्या, ये क्या हो गया D, क्या हो गया D। अब इस कंपाउंड का नाम क्या है, D3O's। समझ आ रही है बात बेटा, क्लियर है, बोलो। ठीक है, अच्छा अब देखो, एक तो ये पॉइंट आ गया, एक तो बनाना आ गया। अभी L बोलूंगा तो समझ में आ जाएगा ना आपको कैसे बनाना है, क्या करोगे L बोलूंगा तो, बोलोगे सर ये OH को इधर ले आओ, OH को इधर ले आओ, ये करना है। अब इसमें एक छोटा सा टर्म और होता है, देखो इसी D3O's को हम ऐसे भी बना सकते हैं, ध्यान से देखना सब बच्चों।
ठीक है फाइन। अब देखो बेटा, अगर ये देखो ये अल्फा कार्बन है, ये भी अल्फा कार्बन है। अगर अल्फा यानी जो बीटा कार्बन है यानी फर्स्ट कार्बन को छोड़ दें, फंक्शनल ग्रुप के बाद फर्स्ट कार्बन को आप छोड़ दें, अगर बीटा कार्बन पर सेम वे में ग्रुप अटैच्ड हैं, देखो यहां पे OH राइट पर है, यहां पर भी OH राइट पर है, तो इन दोनों कंपाउंड्स को एपीमर्स कहा जाता है। क्या कहा जाता है? एपीमर्स। समझ आ रही बात बेटा? ठीक है। अच्छा, अब आपको क्या करना है, आपको एल एरिथ्रोज बनाना है। क्या बनाना है? एल एरिथ्रोज। और ये एल्डो टेट्रोज है, क्या आप बना सकते हैं एल एरिथ्रोज? जल्दी बताइए, कैन यू मेक इट और नॉट? यस और नो? फास्ट जल्दी करेंगे, क्विक। क्या बनेगा? देखो ये बना, L है, क्या बोला यहां पर? देखो L बोला, ये बना कि नहीं बना बोलो? समझ में आया सब लोगों को? समझ में आया सब लोगों को? जल्दी बताएंगे, बी क्विक, बोलो बेटा जल्दी बताओ। आ रहा हूं, पहले आप ये बताओ ये समझ में आया? पहले बताओ ये समझ में आया? सीपर सेंटर एपीमर्स की इतनी आसान डेफिनेशन दूंगा, आप लोग बिल्कुल पकड़ो। अरे सर ये ऐसे आ गया, ऐसे बताऊंगा। पहले बताओ ये क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? बोलो। हाँ तो ये दोनों L है ना, ये दोनों D है, ये दोनों L है, ये दोनों D है। चले, सबसे पहली बात तो ध्यान से देखेंगे आप लोग। सबसे पहली बात, नंबर वन, नंबर टू, नंबर थ्री, नंबर फोर, देखो जी यहां पर दो कैरल कार्बन है, हाँ दो कैरल कार्बन है, बोलो। जब दो कैरल कार्बन होते हैं, जब दो कैरल कार्बन होते हैं तो स्टीरियो आइसोमर कितने बनने चाहिए? बोलो, 2^2। कितने बनेंगे बेटा? आप बोलोगे सर 4। कितने बनेंगे? 4। ये देखो 1, 2, 3, 4 है, क्लियर? अच्छा, दूसरा, फर्स्ट और सेकंड को देखो, क्या फर्स्ट और सेकंड एक दूसरे की मिरर इमेज है? तो आप बोलोगे नो, दे आर नॉट द मिरर इमेजेस। तो ऐसे ऑप्टिकली एक्टिव आइसोमर्स जो एक दूसरे की मिरर इमेज नहीं होते हैं उनको क्या बोला जाता है? डायस्टीरियोमर्स। क्या बोला जाता है? डायस्टीरियोमर्स। तो ये क्या हो गए? डायस्टीरियोमर्स। बोलो, समझ में आ रही है बात बेटा? ओके फाइन। अब ध्यान से सुनो, एपीमर्स ऐसे कंपाउंड्स जहां पर किसी एक कार्बन पर कॉन्फ़िगरेशन डिफरेंट हो जाए, यहां पर और यहां पर अगर कॉन्फ़िगरेशन डिफरेंट हो गई तो ये क्या कहलाएगा प्यारे बच्चों? क्या कहलाएगा ये? एपीमर्स। देखो यहां पे OH क्रॉस में है, यहां पर OH सेम साइड पर है,
तो इस कार्बन के ऊपर जो कॉन्फ़िगरेशन है वो डिफर कर जाएगी. तो व्हाट आर एपिमर्स इफ कॉन्फ़िगरेशन डिफर्स एट लीस्ट एट वन कार्बन एटम. Differs at least at one carbon atom. बोलो बेटा अभी क्लियर हो गया सीपर सेंटर? कोई डिफिकल्टी मुश्किलिटी है तो बताओ. अब देखो ये मैं शुरू किया था एनसीईआरटी से, ये कहीं एनसीईआरटी नहीं दिख रही है तुम्हें, लेकिन ये एग्जाम में पूछे जाने वाली चीज है. क्लियर हो रही है मेरी बात बेटा? बोलो. बेटा पेंटोज शुगर में ना क्या करो, देखो मान लो तुम यहां पर एक और डाल दो ऐसे, ऐसे कर दो. अब एक केस में ऐसे होगा, एक केस में ये रोटेट हो जाएगा. तो इस कार्बन के अब पार्ट पर क्या होगा, ऑप्टिकल एक्टिविटी डिफर कर जाएगी, वो भी एपिमर हो जाएगा. अभी क्लियर? बेटा एक्चुअली क्या होता है, जैसे ग्लूकोज है और फ्रक्टोज है, दोनों का फॉर्मूला C6H12O6 है, फिर भी दोनों का नाम अलग अलग है ना. तो जब आप डी की बात करते हैं तो आप इस कंपाउंड को नाम थ्रियोज बोलते हैं, क्योंकि ये आइसोमर अलग निकाल लिया जाता है. और जब आप एल लिखते हैं तो इसको एरिथ्रोज बोलते हैं, ये आइसोमर अलग निकाल लिया जाता है. ठीक है, तो इसी बेसिस पर थ्रियोज एरिथ्रोज जब आप ग्रेजुएशन लेवल पर जाते हैं ना, तो जैसे याद है हम लोगों ने किया था सिस ट्रांस ई जेड, ऐसे ही थ्रियोज और एरिथ्रोज आइसोमेरिज्म भी होती है. ये ध्यान रखना बेटा, इसमें थ्रियोज और एरिथ्रोज ये आइसोमेरिज्म भी हम लोग पढ़ते हैं आगे चल करके. बेटा इट्स नॉट ओनली फॉर बीटा कार्बन. मैंने आपको यहां पर ये बताया था कि देखो ये अल्फा है ये बीटा कार्बन, यहां पर ऑप्टिकल एक्टिविटी डिफर कर गई. ठीक है, तो मुझे बच्चों ने बोला सर थोड़ा सिंपल बता दो, तो मैंने एक सिंपलेस्ट पॉसिबल चीज क्या बता दी. सिंपलेस्ट पॉसिबल ये है कि अगर किसी भी एक कार्बन पर ऑप्टिकल एक्टिविटी डिफर कर रही हो तो आप उसको क्या बोलेंगे, एपिमर बोलेंगे. बात खत्म हो गई. तो ये ब्रॉडेस्ट डेफिनेशन पॉसिबल है. बस अभी क्लियर है? एलनाबाद बोलो बच्चे. अच्छा देखो, देखते हैं कितने लोगों की आंखें खुली हुई हैं. टाइम ज्यादा लग रहा है. क्या यहां पे कहीं पे इनेंशियोमर रखे हुए हैं? आप लोगों को इनेंशियोमर दिख रहे हैं कहीं पे? बताना जरा. कैन यू फाइंड इनेंशियोमर्स? बोलो. वन एंड थ्री ध्यान से देखो बेटा, इनेंशियोमर्स बोला मैंने. इनेंशियोमर की डेफिनेशन क्या होती है? वन एंड टू तो डायस्टियोमर्स हैं. हाँ वन एंड फोर, टू एंड थ्री. वेरी गुड वेरी गुड. ये वो है. अच्छा आप देखो, इसमें एक चीज और पूछता हूं आपसे मजेदार.
अगर मैं आप लोगों से ये पूछूं कि हम लोगों को जो है मीजो आइसोमर बनाना हो तो कैसे बनेगा मीजो आइसोमर, तो अगर मान लो ये एरिथ्रोस में मैं रिडक्शन करवा दूं तो देखो सिमेट्रिकल बन जाएगा ये ऊपर नीचे, तो मीजो बन जाएगा कि नहीं बन जाएगा, बन जाएगा। तो अब इस तरीके से देखो, ये मैंने आपको बता दिया, तो अब आपको क्या करेगा, एक कंपाउंड दे देगा, बताया बोलेगा भैया ये टेट्रोज है, फिर बोलेगा एल्डो टेट्रोज है, फिर बोलेगा इस एल्डो टेट्रोज का हम लोगों ने रिडक्शन करा दिया जी, ठीक है, रिडक्शन कराने के बाद हमें एक मीजो कंपाउंड मिला, तो बताओ वो क्या होगा, तो बच्चे सारे फैल जाएंगे, हैं क्या कैसे, क्यों, क्योंकि किसी ने एल्डो टेट्रोज का स्ट्रक्चर ही नहीं बनाया, पता ही नहीं दुनिया को एल्डो टेट्रोज का स्ट्रक्चर कैसे बनता है, क्योंकि एनसीईआरटी में तो दिया नहीं हुआ, मॉड्यूल्स में तो दिया नहीं होता ये चीज, इसी चीज का वो फायदा उठाता है। अभी क्लियर हो गया ये क्यों कराया, समझ में आ रही है बात आप लोगों को, बोलो भाई कोई डिफिकल्टी मुश्किलिटी है तो पूछो। बोलो आगे बढ़े, चलिए जरा एनसीईआरटी पे आ जाइए भाई, जरा एनसीईआरटी पर आओ, यू टू नोट, अरे यार करो तुम लोग चीटिंग करते हो, चलो मैं आगे लिखवाऊंगा तब दिखा दूंगा वैसे तो। हाँ अब देखो, ये साइक्लिक स्ट्रक्चर ऑफ ग्लूकोज को समझाने के लिए तीन पॉइंट हैं, ये आपको बताने हैं। देखिए बेटा, ये होता है ओपन स्ट्रक्चर ऑफ ग्लूकोज, ये हेक्सोज है। अब जब हेक्सोज की बारी आती है तो आप लोग बोलेंगे कि सर ये हमें कैसे पता चलेगा कि हेक्सोज कैसे बनाया जाए, तो देखो इसको मैं तुम्हें एक बात बता देता हूँ, ठीक है। तुम लोगों ने बचपन में कहावत सुनी है, तीन तिगाड़ा काम बिगाड़ा, कितने लोगों ने सुना है, कितने लोगों ने सुना है तीन तिगाड़ा काम बिगाड़ा, या फिर कितने लोगों ने वो मूवी देखी है द थ्री मस्कीटियर्स, या फिर कितने लोगों को पता है कि ब्रह्मा विष्णु महेश तीन देव हैं हमारे यहां मेन, ब्रह्मा विष्णु महेश तीन है ना, बोलो भूतकाल भविष्यकाल वर्तमान काल, तीन टाइप के काल होते हैं, ठीक है, होते हैं ठीक है, तीन। देखो लक्की नंबर थ्री, ये देखो ये थ्री, ये थर्ड वाला जो कार्बन है इस पर OH जो है वो लेफ्ट हैंड साइड पर होगा, बाकी सब राइट पर है, थर्ड कार्बन का जो OH है वो लेफ्ट पर है और बाकी सब राइट पर है। अब बन जाएगा स्ट्रक्चर, जल्दी बोलो, बोलो भाई, बना के दिखाना कॉपी में फटाफट, अपनी कॉपी में बनाओ और फोटो खींच के भेजो मेरे पास, जल्दी करो। बेटा आपको ग्लूकोज का स्ट्रक्चर बिना बोर्ड पर देखे बनाना था, सीबर सेंटर ग्लूकोज का जो स्ट्रक्चर है ये बिना बोर्ड पर देखे आप लोगों को अपनी कॉपी में बनाना है, जल्दी से बनाना है और फोटो खींच करके भेजना है मुझे, जल्दी करेंगे बेटा। देखो मेरी एक्सपेक्टेशन से कहीं ज्यादा टाइम लग रहा है, मुझे लग रहा था हम इसको जल्दी खत्म कर लेंगे लेकिन ज्यादा टाइम लग रहा है, जल्दी करिए। वेरी गुड, बिलासपुर से सही जवाब आ गया भाई मेरे पास,
रानिया से भी आ गया है, सीपत से भी आ गया है। चलिए जी, बहुत बढ़िया। चलिए अब देखो बेटा, ये तीनों पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, बोर्ड पर देखेंगे सब लोग। ये तीनों पॉइंट देखो, सबसे पहला पॉइंट क्या है कि हमें साइक्लिक स्ट्रक्चर ऑफ ग्लूकोज क्यों मिलना चाहिए। देखिए क्या लिखा हुआ है, डिस्पाइट हैविंग द एल्डिहाइड ग्रुप ग्लूकोज डू नॉट गिव 2,4 डीएनपी टेस्ट। इसका मतलब ये जो कार्बोनिल कार्बन है ये फ्री नहीं होता है, और ये फ्री नहीं होता है इसीलिए ये इस फ्री क्यों नहीं है, क्योंकि ये इस तरीके के साइक्लिक स्ट्रक्चर में है। लेफ्ट या राइट पर देखिए, ठीक है। दूसरा, द पेंटा एसिडेट ऑफ ग्लूकोज डज नॉट रिएक्ट विद हाइड्रोक्सिल अमीन इंडिकेटिंग द एब्सेंस ऑफ फ्री सीएचओ ग्रुप। कि आप यहां पर ये देखते हैं कि ये जो पेंटा एसिडेट यानी कि सारे OH को हटा करके अगर आपने OCOCH3 भी लगा दिया, उसके बाद भी ये हाइड्रोक्सिल अमीन से डायरेक्टली रिएक्ट नहीं करता। क्यों? क्योंकि इससे पता चलता है कि भाई ये साइक्लिक स्ट्रक्चर है। और तीसरी मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट जिसके ऊपर डायरेक्टली क्वेश्चन आ जाएगा आप लोगों से जेई मेंस और नीट के अंदर, वो ये कि अल्फा और बीटा फॉर्म ऑफ ग्लूकोज, अल्फा फॉर्म का मेल्टिंग पॉइंट कम होता है, बीटा वाली फॉर्म का जो मेल्टिंग पॉइंट है वो थोड़ा सा ज्यादा होता है। अल्फा फॉर्म ऑफ ग्लूकोज इज ऑब्टेन्ड बाय क्रिस्टलाइजेशन फ्रॉम कॉन्सेंट्रेटेड सॉल्यूशन ऑफ ग्लूकोज, व्हाइल द बीटा फॉर्म इज ऑब्टेन्ड बाय क्रिस्टलाइजेशन फ्रॉम हॉट एंड सैचुरेटेड 371 केल्विन। दिस इज अ वेरी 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 इंपॉर्टेंट पॉइंट, प्लीज नोट इट डाउन। ये दो स्ट्रक्चर हैं आपके पास, देखिए ये अल्फा डी ग्लूकोज है, बीटा डी ग्लूकोज है। अब देखिए यहाँ पे तीन तीन चीजें हो गई, अल्फा भी हो गया, डी भी हो गया, प्लस भी हो गया, बीटा हो गया, डी हो गया, प्लस हो गया। ये प्लस क्या बताता है? डेक्सोरोटेटरी। ये कैपिटल डी क्या बताता है? कि ये यहाँ पे OH और OH सेम साइड पर है, राइट। और बीटा और अल्फा क्या बता रहा है? दे आर साइक्लिक आइसोमर्स। समझ में आ रही बात बेटा? बोलो, ठीक है। अब बीटा डी ग्लूकोज में ध्यान से देखिए, फर्स्ट और थर्ड कार्बन पर OH लेफ्ट साइड पर है, और अल्फा में देखिए सिर्फ थर्ड लेफ्ट हैंड साइड पर है। ये ध्यान रखना है आप लोगों को, ठीक है। Why there is change in boiling point? ये देखो यहाँ पे दो OH ग्रुप है बेटा, देखो ये साइकिल से बाहर दो OH ग्रुप दिख रहे हैं आपको, यानी ये बाहर नहीं है, ये दो नीचे की तरफ हैं, ये दो ऊपर की तरफ हैं। यहाँ पर तीन ऊपर की तरफ हैं, एक नीचे की तरफ है। समझ में आ रही बात बेटा? ओके, तो क्या होगा, बीटा के अंदर ज्यादा इफेक्टिव हाइड्रोजन बॉन्डिंग होगी एज कम्पेयर टू अल्फा, तो इसीलिए अल्फा का जो मेल्टिंग पॉइंट है वो 419 है और बीटा का 423। यहाँ पे ज्यादा इफेक्टिव हाइड्रोजन बॉन्डिंग है तो 423 केल्विन, यहाँ पे कम इफेक्टिव है तो 419 केल्विन। क्लियर हो गया? अब देखिए इसका साइक्लिक स्ट्रक्चर कैसे बनता है, ऐसे बनता है। अब देखो ये जो स्ट्रक्चर है ये पायरान है, 6, दिस इज अ साइक्लिक अनसेचुरेटेड ईथर, ये पायरान है, ठीक है, फाइन। तो ग्लूकोज का साइक्लिक स्ट्रक्चर बिल्कुल ऐसा दिखता है, इसलिए इसको पायरानोस का नाम भी दिया जाता है। तो दिस इज ग्लूकोपायरानोस, दिस इज ऑल्सो ग्लूकोपायरानोस, ठीक है। समझ में आ रही बात बेटा आप लोगों को, ठीक है। अब देखिए बीटा डी ग्लूकोज के अंदर आपने क्या देखा था, बीटा डी में आपने देखा था दो OH रिंग के नीचे की तरफ थे, ये देखो ये दो नीचे की तरफ हैं। अल्फा में आपने क्या देखा था कि तीन एक तरफ हैं, तो ये देखिए तीन नीचे की तरफ आ गए। ऊपर चल के देख लेते हैं, ये देखो ये है ना आपका अल्फा, ये अल्फा है, ओके, यहाँ लिखा हुआ है अल्फा, ये तीन OH बाहर की तरफ है, ये तीन OH बाहर की तरफ है, ये देखिए बीटा दो OH बाहर की तरफ है, दो OH बाहर की तरफ है। समझ में आ रही है बात बेटा आप लोगों को? स्ट्रक्चर क्लियर हुआ सब लोगों को? बोलो। अब देखिए इसमें एक सबसे इंपॉर्टेंट बात, द टू साइक्लिक हेमिएसिटल फॉर्म ऑफ ग्लूकोज डिफर ओनली इन द कॉन्फ़िगरेशन ऑफ द हाइड्रोक्सिल कार्बन एट C1। यहां पर देखिए ये कार्बन नंबर 1 है, यहां OH नीचे, यहां OH ऊपर, जब इस तरीके से कॉन्फ़िगरेशन चेंज आता है तो उनको एनोमर्स कहा जाता है। ये पैराग्राफ कोई 2 से 3 बार एग्जाम में पूछा जा चुका है प्यारे बच्चों। जब सिर्फ फर्स्ट कार्बन के ऊपर कॉन्फ़िगरेशन डिफर करे तो ऐसे कंपाउंड्स को एनोमर्स कहा जाता है। जब कम से कम किसी एक कार्बन पर ऑप्टिकल एक्टिविटी डिफरेंट हो तो उसको एपीमर्स कहा जाता है।
ये समझ में आ रहा है. द सिक्स मेंबर साइक्लिक स्ट्रक्चर ऑफ ग्लूकोज इज ऑल्सो कॉल्ड पायरानोज स्ट्रक्चर. बोलो बेटा क्लियर है ये पॉइंट. हाँ ये स्ट्रक्चर आप लोगों को रट्टा मारना पड़ेगा, ऐसे नहीं चलेगा. यू हैव टू मक देम अप. आपको रट्टा लगाना पड़ेगा. चलिए ठीक है, अब बोर्ड दे दीजिए जरा. अब देखिए, अब मैं वो बता रहा हूं जो एनसीईआरटी में नहीं लिखा है. इन द मीन टाइम आप कॉपी कर लीजिए सीपर सेंटर. जो एनसीईआरटी में नहीं लिखा है वो देख लीजिए बेटा. यहां पर जब हम लोग बात करते हैं, जब हम लोग बात करते हैं हेक्सोस की, यानी कि C6H12O6 स्ट्रक्चर की अगर हम लोग बात करें, तो आपको क्या क्या मिलता है बेटा? ग्लूकोज, फ्रक्टोज, गैलेक्टोज और मैनोज. इनके स्ट्रक्चर में अभी आप लोगों को दिखा रहा हूं. ये चार चीजें आप लोगों को मिलेंगी प्यारे बच्चों. ये दोनों होते हैं आइसोमर्स. कौन से आइसोमर्स? फंक्शनल आइसोमर. क्यों फंक्शनल आइसोमर? क्योंकि ग्लूकोज में कौन सा ग्रुप है? एल्डो. और फ्रक्टोज में कौन सा ग्रुप है? कीटो. ठीक है, बट वट अबाउट द रेस्ट ऑफ द थ्री? ग्लूकोज, गैलेक्टोज, मैनोज, दीज आर एपीमर्स. ये क्या है बेटा? ये एपीमर्स कहलाते हैं. सीपर सेंटर कह रहा है सर याद करने का तरीका बताइए. देखो बेटा बहुत सिंपल सी बात है, ऐसे एक बेंजीन रिंग बना ले. बना लिया. बेंजीन रिंग के इस कार्बन को ऑक्सीजन दे दो. ठीक है, उसके बाद नंबरिंग करो 1, 2, 3, 4, 5 और ये ऊपर आ गया छठा कार्बन. अब छठे कार्बन पर तो कुछ नहीं करना, यहां पर तो CH2OH लगा दो. ठीक है, अब देखो अल्फा वाले केस में तुमने क्या देखा था? अल्फा वाले केस में तुमने ये देखा था कि जो तीसरा कार्बन है, जो थर्ड कार्बन था, उसके अंदर OH जो है वो बाहर की तरफ था, बाकी सब अंदर की तरफ थे. तो जो बाहर की तरफ था वहां पर OH ऐसे लगा दो. राइट, समझ में आ रही बात बेटा? और बाकी सब में अंदर की तरफ लगा दो या नीचे की तरफ. ये देखो, तो ये अल्फा हो गया. वापस से यही करते हैं बेटा. पहले बनाई बेंजीन रिंग, उसके बाद एक कार्बन हटाया, क्या लगाया? ऑक्सीजन. फिर क्या किया? नंबरिंग 1, 2, 3, 4, 5 और ये 6 पर लिख दिया CH2OH. ठीक है, अब देखो ये बीटा में क्या था? फर्स्ट और थर्ड दोनों में OH जो है वो ऊपर की तरफ था, सेकंड और फोर्थ में नीचे की तरफ था, तो ये बीटा बन गया. देखो हो गया याद बेटा? सीपर सेंटर बताओ बच्चे, याद करने का तरीका आ गया? बोलो बेटा. हो गया बच्चों, जल्दी बताओ.
कॉपी कर लिया, याद हो गया? चलो देखो, अब ये दे दो यार जरा, एनसीईआरटी दे दो यार जरा। अब देखिए, अब आ जाइए ये फ्रक्टोज, देखो यहां पर सी डबल बॉन्ड आ गया, ठीक है। इसीलिए मैंने क्या बोला, ग्लूकोज और फ्रक्टोज क्या हैं? फंक्शनल आइसोमर, फॉर्मूला सेम है, ठीक है। बट एक बात ध्यान रखना, ग्लूकोज जो था वो क्या था, डेक्सट्रो रोटेटरी, फ्रक्टोज क्या है, लीवो रोटेटरी। देखो माइनस लिखा है बच्चों, प्लस माइनस, ठीक है। ग्लूकोज पायरनो स्ट्रक्चर होता है, फ्रक्टोज फ्यूरान फ्यूरनो स्ट्रक्चर होता है। क्यों? क्योंकि देखो एक ऊपर CH2OH, एक नीचे CH2OH, ठीक है। तो इसका जब स्ट्रक्चर बनेगा प्यारे बच्चों, ये देखो, ये एक CH2OH, ये दो CH2OH। अब देखो यहां पे अल्फा बीटा आपको साफ साफ नजर आ रहा है। जब दोनों CH2OH फर्स्ट और सिक्स्थ कार्बन के सेम साइड पर हैं तो अल्फा, जब क्रॉस में हैं तो बीटा। बोलो बेटा, समझ में आई बात? बोलो। और याद रखने का तरीका देखो, इसका साथ में लिख लो फटाफट। याद रखने का तरीका, जब 1 और 6 पर OH जो है वो ऊपर की तरफ होगा तो 2 और 3 के OH क्रॉस में होंगे। जब 1 और 6 में OH ऊपर की तरफ है तो 2 और 3 में OH क्रॉस में होंगे, ठीक है। लेकिन जब बीटा के अंदर 1 और 6 डायगनल है, जब 1 और 6 डायगनल है तो 2 और 3 सिस में होंगे, यानी जब CH2OH सिस में है तो OH क्रॉस में है, और जब CH2OH क्रॉस में है तो OH सिस में होगा। फ्यूरान नोज इसलिए बोला क्योंकि ये फ्यूरान स्ट्रक्चर को फॉलो करता है, इसलिए फ्यूरान नोज लिख दिया बेटा। समझ में आ गई बात? बोलो एलना बात बेटा, क्लियर है? अलाहाबाद सेंटर क्लियर है ये पॉइंट? बोलो। ठीक है, फाइन, आगे चलें। ओके, अब देखिए इसमें ये गैलेक्टोज और मैनोज के बारे में नहीं बताया था, इसीलिए मैंने बोर्ड पर लिखवा दिया था। अब देखिए डाइसैकेराइड के अंदर ये जो लिंकेज होती है जिसमें से वाटर मॉलिक्यूल निकल जाता है, इस लिंकेज को ग्लाइकोसिडिक लिंकेज कहा जाता है, आपको ये याद रखना है। अब देखिए यहां पर आपको ग्लाइकोसिडिक लिंकेज बताई जा रही है, ये अल्फा डी ग्लूकोज और बीटा डी ग्लूकोज को इकट्ठा किया, ठीक है। अल्फा डी ग्लूकोज में यहां पर अगर आपको याद हो नीचे की तरफ OH था, अगर नहीं याद है जहां पर कर्सर रखा हुआ है, नहीं याद है तो एक बार देख लेते हैं, कुछ नहीं जा रहा। ये देखो ये नीचे की तरफ OH है, ये स्ट्रक्चर लिया, देखो ये अल्फा डी ग्लूकोज है, ये रहा अल्फा डी ग्लूकोज सेम है। बोलो बीटा डी फ्रक्टोज, देखो अभी बताया था CH2OH डायगनल होता है, बोलो, बोला था कि नहीं बोला था? तो जब CH2OH डायगनल होगा तो 2 और 3 के OH सिस होगा, यानी जब CH2OH ट्रांस होगा तो ये OH सिस होगा। तो यहाँ पे OH नीचे है, यहाँ पर भी OH नीचे है, इन दोनों जो नीचे के OH हैं इन दोनों में से वाटर निकला तो बीच में एक ओ बॉन्ड बन गया, तो इसको बोला गया ग्लाइकोसिडिक लिंकेज। अब देखिए बेटा इस मॉलिक्यूल के अंदर कहीं पर भी आपको जो है ना तो कार्बोनाइल कार्बन दिख रहा है, ना अल्फा हाइड्रोक्सी कार्बोनाइल दिख रहा है, ना हेमी कीटल दिख रहा है, ना हेमी एसिटल दिख रहा है, तो ये क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा? नॉन रिड्यूसिंग शुगर। समझ में आ रही बात बेटा? बोलो। ठीक है, इनवर्ट शुगर क्या होता है, ये केमिकल काइनेटिक्स में आप लोगों ने पढ़ रखा है कि सुक्रोज का हाइड्रोलिसिस करते हैं तो ग्लूकोज और फ्रक्टोज मिल जाता है। सुक्रोज जो होता है वो डेक्सट्रो रोटेटरी होता है, लेकिन फ्रक्टोज जो है वो हाईली लीवो रोटेटरी होता है, और इस वजह से जो रोटेशन है वो चेंज हो जाती है। देखो फ्रक्टोज कितना लिखा है, -92.4, और ग्लूकोज कितना है, 52.5। तो डेक्स्ट्रो से वो लीवो हो जाता है, इसीलिए जो प्रोडक्ट बनता है उसको इनवर्ट शुगर बोला जाता है। ऐसे जितने भी कीवर्ड हैं इनको ध्यान में रखिए, इनकी एग्जाम में पूछे जाने की प्रोबेबिलिटी बहुत हाई होती है।
तो इनको ध्यान में रखेंगे प्यारे बच्चों, क्लियर है? ओके चलिए आगे चलते हैं। अब ये माल्टोज आ गया बेटा, अब देखिए अब आपको क्या करना, मेरा पिप दे दीजिए, अब मेरा पिप दे दीजिए प्लीज। अब आपको यहां पर क्या करना है, जैसे माल्टोज है तो आपको ये देखना है कि माल्टोज के मोनोसैकेराइड यूनिट कौन कौन से हैं। तो माल्टोज में ग्लूकोज ही अल्फाडी ग्लूकोज मोनोसैकेराइड यूनिट है। दूसरी बात आपको क्या देखनी है, कौन कौन से कार्बन के बीच में ग्लाइकोसिडिक लिंकेज है, 1 और 4 के बीच में है। आर यू गेटिंग द पॉइंट? बोलो 1 और 4 के बीच में ग्लाइकोसिडिक लिंकेज है, क्लियर है? समझ में आ रही बात बेटा? ये रिड्यूसिंग शुगर है कि नहीं है, तो इट इज अ रिड्यूसिंग शुगर, क्लियर है? मेरा पॉइंट क्लियर हो गया, ठीक है? और ये जो CHO लिखा हुआ ना बेटा, COH ऐसा लिखा हुआ है, तो यहां पे क्योंकि H आ गया है, देखिए आप बोल सकते हैं ये वाला जो स्ट्रक्चर था और इस स्ट्रक्चर में क्या डिफरेंस आ रहा है, यहां पर दोनों तरफ H आ रहा है, यानी कि एक तरीके से एल्डिहाइडिक लिंकेज आपको यहां पर दिखाई दे रही है, इस वजह से ये जो माल्टोज है दिस विल बी ऑप्टिकली एक्टिव, सॉरी दिस विल बी रिड्यूस्ड बाय टॉलरेंस रीजन, यानी कि ये सिल्वर मिरर टेस्ट दे देगा, इसीलिए इसको रिड्यूसिंग शुगर कहा जा रहा है। तो तीन बातें मोटा मोटा आपको याद रखना है, मोनोसैकेराइड यूनिट कौन से हैं, कौन कौन से कार्बन के बीच में लिंकेज हो रही है, और ये रिड्यूसिंग है या नॉन रिड्यूसिंग है, बस ठीक है। यही सवाल आप लोगों से पूछे जाएंगे। सेम गोज विद लैक्टोज। अभी गैलेक्टोज देखिए, यहां पर गैलेक्टोज आ गया, पहले नहीं दे रखा था गैलेक्टोज, अब मैंने आपको बता दिया, इसीलिए गैलेक्टोज एपिमर है ग्लूकोज का। अभी पॉलीसेकेराइड में अमाइलोज और अमाइलोपेक्टिन में क्या डिफरेंस होता है, इसको प्लीज याद कर लें, ये बार बार पूछा गया है। देखिए क्या लिखा हुआ है, अमाइलोज इज वाटर सॉल्युबल विच कंस्टिट्यूट दिस मच ऑफ स्टार्च, अमाइलोज इज अ लॉन्ग अनब्रांच चेन जिसमें 200 से 1000 तक यूनिट होती हैं, और C1C4 ग्लाइकोसिडिक लिंकेज होती है। इस पैराग्राफ को ना बिल्कुल दिमाग में चिपका लें, 100% क्वेश्चन आता है इसमें से, आप देख लो आप। तो ये अमाइलोज बन गया, स्ट्रेट लिंकेज है। जब अमाइलोपेक्टिन की बात कर रहा है तो यहां पर क्या देखिए, अमाइलोपेक्टिन क्या है, इनसॉल्युबल इन वाटर है, अमाइलोज क्या था, वाटर सॉल्युबल था। अमाइलोपेक्टिन में 80-85% स्टार्च है, अमाइलोज में 15-20% स्टार्च था। समझ में आ रही बात बेटा? और ये जो है ब्रांच्ड चेन है, अमाइलोज अनब्रांच था, अमाइलोपेक्टिन इज अ ब्रांच्ड चेन, ठीक है? और यहां पर ब्रांचिंग जो है, ब्रांचिंग मतलब ऊपर नीचे, ऊपर और नीचे ब्रांचिंग हो रही है। तो ये देखो, ये छठा जो कार्बन है ना, इसके ऊपर ब्रांचिंग हो रही है बेटा। C1C4 में ग्लाइकोसिडिक है और C1C6 के अंदर जो है आपका ब्रांचिंग हो जाएगी। ओके, ये सेल्यूलोज है बेटा, जहां पर ये बीटा लिंक, बीटा लिंक क्या है बेटा, जब ऐसे ऊपर से नीचे की तरफ ग्लाइकोसिडिक लिंकेज हो तो उसको बीटा लिंक कहा जाता है। ग्लाइकोजन इज एनिमल स्टार्च, ये डेफिनेशन है, इसको याद रख लेना बेटा, ठीक है? अभी आ गया इंपॉर्टेंस ऑफ कार्बोहाइड्रेट्स इन आर डेली लाइफ के, तो ठीक है आपको पता है। अब देखिए, अब ये आ गए प्रोटीन्स। प्रोटीन्स के अंदर देखो बेटा, ये अमीनो एसिड होता है, अमीनो एसिड मतलब जिसमें NH2 और COH दोनों हो, उसको क्या बोला जाएगा, अमीनो एसिड। अब देखो इसमें क्या होता है, यहां से जो जो H है ना, H+, ये निकल करके NH2 के पास चला गया, तो ये क्या बन गया, NH3+, और वहां क्या बन गया, CO-। जब एक ही कंपाउंड में माइनस और प्लस चार्ज हो तो उसको क्या बोलते हैं बेटा हम लोग, ज्विटर आयन। क्या बोलते हैं, ज्विटर आयन, ठीक है? अब देखिए यहां पर नेचुरल अमीनो एसिड है, इसमें एसेंशियल अमीनो एसिड होते हैं। अब एसेंशियल अमीनो एसिड की एक लिस्ट है जो मैं आप लोगों को दे रहा हूं, बोर्ड देना थोड़ा सा बड़ा करके। एसेंशियल अमीनो एसिड की लिस्ट क्या है, देखो ये प्रधानमंत्री हमारे माननीय मनमोहन सिंह जी के लिए मैंने लिखा है, क्योंकि वो हमेशा थोड़े से बीमार से नजर आते थे। तो देखिए ध्यान से, मैंने आपको ये एसेंशियल अमीनो एसिड की लिस्ट दे दी है।
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. वैसे 9, 10 होते हैं, लेकिन नॉर्मली 9 अमीनो एसिड्स की बात की जाती है. तो ये सारे इसेंशियल अमीनो एसिड्स हैं. देखो बेटा कौन कौन से हैं. देखो सबसे पहले वाला टी कौन सा है, देखिए यहां पे सबसे पहला वाला है टी 309. टुडे का टी 309. फिर ट्रिप्टोफान का टी द, ठीक है. पी फिनाइल एलानाइन. एम मिथियोनाइन, ठीक है. ओके वी वेलाइन. आई आइसोल्यूसीन. एल ल्यूसीन. फिर एक और एल लाइसीन. फिर ए आर्जिनिन. और फिर एच हिस्टिडीन. ठीक है जी, याद हो गए. टुडे द प्राइम मिनिस्टर इज वेरी इल एंड हिस्टेरिक. 309 ट्रिप्टोफान फिनाइल एलानाइन मिथियोनाइन वेलिन आइसोल्यूसीन ल्यूसीन लाइसीन आर्जिनिन हिस्टिडीन. बोलो याद हो गया. बोलो भाई एसेंशियल अमीनो एसिड की लिस्ट है ये, जल्दी बोलो. प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह जी का चेहरा दिमाग में लाना, सारे आ जाएंगे, ठीक है. अच्छा एक तो ये सवाल पूछा जा सकता है कि इनमें से कौन सा जो है एसेंशियल अमीनो एसिड है कौन सा नहीं है. एक बहुत बढ़िया सवाल पूछा जाता है. देखो बेटा क्या होता है यहां पर, देखिए ये जो आर ग्रुप है यहां पर ध्यान से देखिए, ये आर ग्रुप है NH2HCOH, ये तो सब में सेम है. अब डिफरेंस क्या है, आर ग्रुप का है ना. अब देखो सबसे इंपॉर्टेंट बात जो आप लोगों से एग्जाम में पूछी जाएगी, क्योंकि इस पर कोई ध्यान ही नहीं देता, बोले ये कौन पूछेगा. देखो वेलिन में देखो एल्काइल ग्रुप है, ल्यूसीन में देखो एल्काइल ग्रुप है, आइसोल्यूसीन में एल्काइल ग्रुप है, आर्जिनिन के अंदर देखो तीन नाइट्रोजन है, थ्री नाइट्रोजन आर्जिनिन के अंदर, ठीक है. लाइसीन के अंदर एक है, ठीक है, दो हो गए नाइट्रोजन कंटेनिंग. उसके बाद 309 में OH है, मिथियोनाइन में सल्फर है. तो क्वेश्चन पूछा जाता है विच ऑफ द फॉलोइंग इज अ सल्फर कंटेनिंग अमीनो एसिड. सर ये भी याद करना पड़ेगा. जी हाँ क्यों नहीं याद करना पड़ेगा, ठीक है. तो सल्फर कंटेनिंग एसेंशियल अमीनो एसिड कौन सा हो गया, मिथियोनाइन. अब देखो जानबूझ करके वो क्या करेगा, वो सिस्टीन भी देगा और मिथियोनाइन भी देगा. क्यों, दोनों के अंदर सल्फर है, लेकिन एसेंशियल कौन सा है, एसेंशियल है मिथियोनाइन, ठीक है प्यारे बच्चों. अच्छा उसके बाद नीचे आइए फिनाइल एलानिन टायरोसिन. अब देखो ये ट्रिप्टोफान में भी नाइट्रोजन है और हिस्टिडीन में भी नाइट्रोजन. अब देखो क्वेश्चन बनाओ बढ़िया सा, एम्स लेवल का जेई एडवांस लेवल का अगर क्वेश्चन बनाना हो तो आपको चार अमीनो एसिड दे देगा और पूछेगा बताओ इनमें से सबसे बेसिक कौन सा है. अब देखो हिस्टिडीन में दो नाइट्रोजन है, ट्रिप्टोफान में एक नाइट्रोजन है. अब देखो ये जो नाइट्रोजन का लोन पेयर है ये रेजोनेंस में इन्वॉल्व है, ये जो नाइट्रोजन का लोन पेयर है ये भी रेजोनेंस में इन्वॉल्व है. तो हिस्टिडीन और ट्रिप्टोफान दोनों में नाइट्रोजन है, मगर नाइट्रोजन का लोन पेयर रेजोनेंस में इन्वॉल्व है. लाइसीन के अंदर एक नाइट्रोजन है. आर्जिनिन के अंदर देखो बेटा ये NH2, ये N और ये N, तीन नाइट्रोजन है. अब इस नाइट्रोजन का लोन पेयर रेजोनेंस में इन्वॉल्व नहीं है, इसका लोन पेयर नाइट्रोजन का लोन पेयर रेजोनेंस में इन्वॉल्व नहीं है. सो आर्जिनाइन इज द मोस्ट बेसिक, सबसे ज्यादा लूज बेस कैरेक्टर किसमें मिला, आर्जिनिन में मिला. ये चार ऐसे एसेंशियल अमीनो एसिड्स हैं जिनके पास लोन पेयर है, नाइट्रोजन का डोनेशन एबिलिटी है, लेकिन आर्जिनाइन सबसे ज्यादा इलेक्ट्रॉन पेयर दे सकता है. सो दैट इज द मोस्ट बेसिक. बोलो बेटा क्लियर हुआ पॉइंट, कोई डिफिकल्टी किसी को जल्दी बताइए. बोलो बेटा क्लियर है. ये देखिए ज्विटर आयन जो मैंने आपको भी बताया था. अच्छा सीपर सेंटर बेटा आप बोल रहे थे कि नहीं सर पहले पी ब्लॉक करा दो. बताओ ये थोड़ा इंटरेस्टिंग लग रहा है चैप्टर, पी ब्लॉक से ज्यादा इंटरेस्टिंग लग रहा है, जल्दी बोलो यस और नो. है मजा आ रहा है थोड़ा थोड़ा. बोलो भाई. बोलो पी ब्लॉक में सर बहुत ज्यादा लिख रहे थे थोड़ा सा मुझे लग रहा है कि थोड़ा आप लोगों को लगना चाहिए कि हाँ यार ये थोड़ा इंटरेस्टिंग है,
थोड़ा मजेदार है, थोड़ा डिफरेंट है, थोड़ा फ्रेश फील कर रहे हैं इसको पढ़ने के बाद. हैं एलनाबाद बेटा, बस ये खत्म करके ब्रेक लेंगे. थोड़ा थोड़ा बचा है, ज्यादा नहीं बचा, थोड़ा सा बचा है, थोड़ा सा और बचा है, वो करके फिर ब्रेक ले लेंगे हम लोग. ठीक है, ज्यादा नहीं बचा. चलिए अब देखिए, एक्सेप्ट ग्लाइसिन, ये पैराग्राफ देखिए, एक क्वेश्चन बन गया इसके ऊपर. एक्सेप्ट ग्लाइसिन ऑल अदर नेचुरली अकरिंग अल्फा अमीनो एसिड्स आर ऑप्टिकली एक्टिव सिंस द अल्फा कार्बन एटम इज एसिमेट्रिक इन दिस. ठीक है, समझ में आ गई बात बेटा. तो ग्लाइसिन को छोड़ दीजिए तो बाकी सारे ऑप्टिकली एक्टिव होते हैं. तो क्वेश्चन बन गया, विच ऑफ द अमीनो एसिड इज नॉट ऑप्टिकली एक्टिव, आंसर इज ग्लाइसिन. ठीक, ऐसे क्वेश्चन पूछेंगे बेटा आप लोगों से. ठीक है, अब देखिए बेटा, स्ट्रक्चर ऑफ प्रोटीन है, इसमें एक पेप्टाइड लिंकेज होता है, ये आपको पता है, जो COH और NH2 के बीच में बनेगा, वाटर निकलेगा, दिस इज द पेप्टाइड लिंकेज. अब बेटा इसमें क्या होता है, देखिए अगर दो मतलब तीन अमीनो एसिड्स मिलेंगे, ध्यान दीजिएगा इस बात को. देखो अगर दो अमीनो एसिड मिलेंगे, अगर दो अमीनो एसिड मिलेंगे तो एक पेप्टाइड बॉन्ड बनेगा, लेकिन तीन अमीनो एसिड मिलेंगे तो दो पेप्टाइड बॉन्ड बनेंगे, इसलिए उसको डाइपेप्टाइड बोला जाता है. तो इफ अ थर्ड अमीनो एसिड कंबाइंस, सॉरी अगर दो अमीनो एसिड्स मिलेंगे तो उसको डाइपेप्टाइड बोला जाता है, तीन अमीनो एसिड्स मिलेंगे तो ट्राइपेप्टाइड, चार मिलेंगे तो टेट्रापेप्टाइड, ऐसे करते करते जब नंबर जो है 10 से ज्यादा हो जाए तो उसको पॉलीपेप्टाइड बोला जाता है. ठीक है, और ऐसे अब ध्यान से सुना मेरी बात को, जब 10 अमीनो एसिड इकट्ठे हो जाएं 10 से ज्यादा तो उसको पॉलीपेप्टाइड बोला जाएगा, और जब उनका मास 10,000 एटॉमिक मास यूनिट से ज्यादा हो जाए, जब उनका मास 10,000 एटॉमिक मास यूनिट से ज्यादा हो जाए तब उनको प्रोटीन बोलते हैं. ये क्वेश्चन पूछा जाता है, व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन प्रोटीन एंड अ पॉलीपेप्टाइड. तो आप लिखेंगे प्रोटीन इज अ पॉलीपेप्टाइड हैविंग मोलर मास मोर देन 10,000 यू. प्रोटीन इज अ पॉलीपेप्टाइड हैविंग मोर देन 10,000 यू मोलर मास. क्लियर है, बोलो. ठीक है, अब देखिए ये जो स्ट्रक्चर है फाइब्रस प्रोटीन, ठीक है, इसके एग्जांपल्स क्या है, केराटिन विच इज अवेलेबल इन हेयर वूल सिल्क, मायोसिन विच इज प्रेजेंट इन मसल्स, ग्लोबुलर प्रोटीन. अब ग्लोबुलर प्रोटीन में तीन स्ट्रक्चर्स होते हैं बेटा, ये प्राइमरी स्ट्रक्चर है, सेकेंडरी स्ट्रक्चर है, और ये टर्शरी स्ट्रक्चर ऑफ प्रोटीन है. इसके अंदर यार मेरे को एनिमेशन मिल सकती है क्या, दिखाना जरा फटाफट एनिमेशन. फ्लिपलन इसमें डाल, जरा फ्लिपलन यहां पे डालो. अरे यार ये बोर्ड दे करके करते हैं ना ये काम, ऐसे नहीं करते. हाँ अब करो, अब ये मेरे को दे देना आप, मेरे लॉगिन से कर दो. हाँ करो करो करो. अरे तुम छोड़ो ना, ये देखो, नहीं मेरे वाले से करो, लॉगिन आईडी मेरा डाल दो. अच्छा ठीक है, ओके ओके ओके. इस पे चलेगा, बायोलॉजी खोल दिया मैंने. ये एक बार इसका वो देखेंगे ना आप, उसी में आपको क्लैरिटी आ जाएगी मैं क्या कह रहा हूं. यार ये तो आ ही नहीं रहा, जल्दी करके दो. एक मिनट बेटा, ये इसका आप देखेंगे ना एनिमेशन एक बारे में, तीनों टाइप के प्रोटीन देखते क्लियर हो जाएंगे आपको. लिंकेज क्या होता है, वो स्पाइरल स्ट्रक्चर है,
तो अंदर और बाहर की तरफ लिंकेजेस होंगी, ठीक है, अब वो बनाना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। ये दिखा देना है जरा एनिमेशन, अ लार्ज नंबर ऑफ अल्फा अमीनो एसिड यूनिट्स जॉइन टुगेदर बाय पेप्टाइड बॉन्ड्स फॉर्म अ प्रोटीन। नाउ लेट अस ट्राई टू अंडरस्टैंड व्हाट अल्फा अमीनो एसिड्स आर एंड व्हाट अ पेप्टाइड बॉन्ड इज। Alpha amino acids are compounds containing an amino functional group and a carboxylic functional group in their molecules. Moreover, their molecules have the amino group attached to the carbon atom next to the carboxylic group. That is the alpha carbon. Alpha amino acids have the general formula NH2CHRCOOH and they have the general structure as shown here. As you can see, an alpha amino acid molecule has a central alpha carbon atom which is covalently attached to an amino group, a carboxylic group, a hydrogen atom, and an organic substituent R. The organic substituent R is different in different alpha amino acids. Two molecules of alpha amino acids which may be similar or different can combine by a condensation reaction. During such a reaction, a water molecule is eliminated and a bond is formed between the amino group of one molecule and the carboxylic group of the other. The bond so formed is an amide linkage between the two amino acid molecules and is called a peptide bond. The product of the reaction that has two amino acid units joined by so, a dipeptide molecule can further combine. Similarly, four amino acid units joined by peptide bonds is called a tetrapeptide. Now, when more than 10 amino acid units are joined by peptide bonds, the resultant structure is called a polypeptide. A polypeptide that has more than 100 amino acid units joined by peptide bonds and a very high molecular mass is a protein. In this module, you have learned structure of proteins. In this module, you are by a peptide bond or a peptide link.
आप देखिए अभी स्ट्रक्चर वाला एनिमेशन देखिए, इसमें पूरा स्ट्रक्चर समझा रखा है, दे दीजिए जरा। बेटा यहां पर ध्यान से देखिए, ये जो रिबन पार्ट आपको दिख रहा है, ये पार्ट, ये देखिए दिस इज ऑन द आउटर साइड, लेकिन ये जो नाइट्रोजन दिख रहा है आपको दैट इज ऑन द इनर साइड। ये आउटर और इनर के बीच में बॉन्डिंग हो रही है बेटा, बोलो, ठीक है, इसीलिए इसको अल्फा हेलिकल स्ट्रक्चर बोला जाता है, दैट इज व्हाट इज टर्म्ड एज अल्फा हेलिकल स्ट्रक्चर। ठीक है बेटा, समझ में आ रही है बात?
This is a very important point beta, denaturation of protein. जो egg को आप boil करते हैं तो protein जो है वो इस तरीके से denatured हो जाता है बेटा. Okay? यार इसमें ऑडियो बच्चे कह रहे नहीं है. चलिए बोर्ड दे दीजिए, अभी एनसीईआरटी दे दीजिए बेटा. बोर्ड की वैसे भी साउंड की कोई जरूरत उसमें थी नहीं, एनसीईआरटी दे दो यार अब. चलिए दे दीजिए. तो देखो ये बीटा प्लेटेड स्ट्रक्चर ऐसे समझ में नहीं आ रहा था, तो आई होप अब क्लियर हो गया होगा आप लोगों को. ठीक है, डिनेचुरेशन भी मैंने आपको बता दिया. कर्डिंग ऑफ मिल्क याद रखिएगा बेटा, कर्डिंग ऑफ मिल्क में वी यूज लैक्टिक एसिड. ओके, ये एंजाइम तो ठीक है, इसमें ज्यादा कुछ नहीं है, ये तो कैटलिस्ट में हमने पढ़ा था बेटा. विटामिन के अंदर ये आपको जरूर पढ़ना है बेटा, फैट सॉल्युबल विटामिन्स कौन से होते हैं, वाटर सॉल्युबल विटामिन्स कौन से होते हैं, व्हाट आर फैट सॉल्युबल एंड व्हाट आर वाटर सॉल्युबल. एंड दीज विटामिन्स आर स्टोर्ड इन लीवर एंड एडिपोज फैट स्ट्रांग टिश्यूज. ये पूरा पैराग्राफ बेटा है आपको रट्टा मारना है. ठीक है, अच्छा, बी ग्रुप विटामिन्स एंड विटामिन सी आर सॉल्युबल इन वाटर सो दे आर ग्रुप टुगेदर. वाटर सॉल्युबल विटामिन्स मस्ट बी सप्लाइड रेगुलरली इन डाइट बिकॉज दे आर रेडिली एक्सक्रीटेड इन यूरिन एंड कैनॉट बी स्टोर्ड एक्सेप्ट विटामिन B12 इन आर बॉडी. इनफैक्ट डू यू नो वन थिंग, मेरा पिप देना जरा, डू यू नो अ लेटेस्ट रिसर्च, मेरा पिप दे दीजिए. एक लेटेस्ट रिसर्च, लेटेस्ट तो क्या क्या पिछले 30-40 सालों की रिसर्च है, बट कहते हैं कि फार्मास्यूटिकल कंपनीज ने उस रिपोर्ट को पब्लिश नहीं होने दिया. और वो रिपोर्ट ये कहती है कि कैंसर इज नॉट अ डिजीज, कैंसर इज अ डेफिशिएंसी ऑफ B12. विटामिन B12 की डेफिशिएंसी को ही कैंसर कहा जाता है. तो अगर आप विटामिन B12 का जो डोसेज है वो प्रॉपरली लेंगे तो आपको कैंसर नहीं होगा. जैसे स्कर्वी जो है वो विटामिन सी की वजह से डिजीज होता था. देखो ये रहा स्कर्वी, ब्लीडिंग गम्स होता था ना, इससे आप मानिए जो लोग शिप्स पे जाते थे ना तो उनको विटामिन सी वाली चीजें मिलती नहीं थी तो मर गए थे. मतलब हजारों लोग मरे हैं स्कर्वी से, हजारों लोग गम्स में ब्लीडिंग होने लगती थी, धीरे धीरे आदमी बीमार होने लगता था, मर जाता था. पीपल यूज टू डाई बिकॉज ऑफ स्कर्वी. आज की डेट में किसी को पता ही नहीं स्कर्वी क्या होता है. इंटरेस्टिंग इजंट इट. तो ये जो विटामिन B12 है इसकी डेफिशिएंसी की वजह से कैंसर होता है. ऐसी काफी स्ट्रांग रिसर्चेस हुई हैं, बट लोगों का ये भी मानना है कि फार्मास्यूटिकल कंपनीज ने उसको सप्रेस करके रखा हुआ बिकॉज कैंसर इज अ वेरी यू नो मनी मेकिंग बिजनेस. ठीक है, ओके. तो ये हालांकि कुछ थोड़ा सा नॉनवेज है, मीट फिश एग, लेकिन कर्ड तो हम खा ही सकते हैं. ठीक है, विटामिन B12 के लिए दही खा सकते हैं, जितना ज्यादा दही आप खाएं, और काफी फ्रूट्स के अंदर भी होता है. ठीक है, तो आप इसको सर्च करिए विटामिन B12 वाले जो है नेट पर, कौन कौन सी फ्रूट्स और वेजिटेबल्स में विटामिन B12 होता है, उसकी डेली डोसेज लेना बहुत जरूरी है. ठीक है, तो ये जो टेबल है बेटा ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये टेबल आप लोगों से पूछा जाएगा. ठीक है, अब आ जाइए न्यूक्लिक एसिड. ठीक है, न्यूक्लिक एसिड जो है वो राइबोज या डी ऑक्सी राइबोज. अब देखिए बहुत सिंपल है, स्ट्रक्चर को ध्यान से देखेंगे बेटा, आप लोग स्ट्रक्चर को ध्यान से देखेंगे. CH2OH है, CH2OH है पांच नंबर पर, चार नंबर पर हाइड्रोजन है, तीन नंबर पर HOROH है, यहां पर भी है, दो नंबर पे HOROH दोनों है, लेकिन यहां पर देखो सिर्फ H है, एक ऑक्सीजन की कमी है, डी ऑक्सी, एक ऑक्सीजन निकाल दिया डी ऑक्सी. ठीक है, तो डीऑक्सी राइबोज बन गया, राइबोज डीऑक्सी राइबोज का डिफरेंस, स्ट्रक्चर डिफरेंस समझ में आ गया. वी आर लुकिंग फ्रॉम द केमिस्ट्री पर्सपेक्टिव बेटा, ये ध्यान रखना. ठीक है, अब देखिए डीएनए जो होता है उसमें चार बेसिस होते हैं, कौन सा, एडेनाइन गुआनाइन साइटोसिन थायमिन, AGCT. मैं इसको ऐसे याद रखता हूं, आफ्टर गोइंग टू कॉलेज, AGTC, आफ्टर गोइंग टू कॉलेज, आफ्टर गोइंग टू कॉलेज, ये बेसिस होते हैं बेटा. ठीक है,
आरएनए के अंदर जो है बेटा पहले तीन एडेनिन गुआनिन साइटोसिन तो होता है बट चौथा यहां पे यूरेसिल होता है, ये बेसिस होते हैं। तो हमने पहले पढ़ा एक हमारा ये बेसिक स्ट्रक्चर शुगर वाला, ये पढ़ा हमने बेस। अब क्या करना है, शुगर बेस और फॉस्फेट इसको इकट्ठा कर दो, डीएनए बन जाता है। देखो न्यूक्लिक एसिड, देखो ये आपका क्या है शुगर, ये क्या लग गया बेस। अब यहां पर ओएच को हटा करके क्या लगा दिया, फॉस्फेट आयन। तो देखो फॉस्फेट आयन शुगर बेस पी एस बी। इसको याद रखने का तरीका पूरी सब्जी भाजी याद रखना PSB, पूरी सब्जी भाजी, फॉस्फेट शुगर बेस, सिंपल। ठीक है, आप देखो ये फॉस्फेट शुगर बेस जो है यहां पर ये जैसे ये देखो डाई न्यूक्लियोटाइड क्या है, जब दो न्यूक्लियोटाइड आपस में जुड़े हैं तो वो डाई न्यूक्लियोटाइड हो जाता है। ये देखो ये बन गया फॉस्फेट शुगर बेस, फॉस्फेट शुगर बेस। अब क्या होता है, इस फॉस्फेट और इस OH के बीच में फॉस्फोडाइएस्टर लिंकेज हो जाती है, ये हो गई फॉस्फोडाइएस्टर लिंकेज, ये बन गया डाई न्यूक्लियोटाइड। अब ऐसी अगर लंबी चेन बनाते जाओगे, देखो शुगर बेस फॉस्फेट, शुगर बेस फॉस्फेट, शुगर बेस फॉस्फेट बनता जा रहा है, और एक फॉस्फेट दूसरी शुगर से जुड़ा है, ये फॉस्फेट इस शुगर से जुड़ा है, अब ये फॉस्फेट ऊपर किसी शुगर से जुड़ा होगा। तो ये स्ट्रक्चर जो होता है ये आपका बेटा न्यूक्लियोक एसिड का होता है स्ट्रक्चर, और इसकी जो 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 हेलिकल स्ट्रक्चर यहां पर आपको दिख रहा है, यहां पर दो बेसिस के बीच में बॉन्ड होता है, देखो GCAT। ठीक है, ये जो GCAT है ना बेटा, यही हमारी जो डीएनए की स्ट्रक्चर है उसको डिफ्रेंशिएट करता है। अगर ये जो टाइप ऑफ बॉन्डिंग है, ये मान लीजिए 100 है, 101 अगर एक आदमी में 80 बन गया और दूसरे आदमी में 80 की जगह पर सीजी लग गया तो दोनों का डीएनए अलग अलग हो जाएगा, और इसी वजह से आपके पास एन नंबर ऑफ डीएनए पॉसिबल है बेटा, समझ में आ रही बात। और एक सिंगल लिंकेज भी ड्रास्टिक चेंज ला सकती है बॉडी स्ट्रक्चर के अंदर, बिकॉज ये जो डीएनए है ये आपका क्या करता है, ये सेल को डायरेक्शन देता है, भैया तूने यहां ऐसे रेप्लिकेट होना है, मेरे कान लंबे होंगे, है नहीं मेरे कान लंबे होंगे, क्यों, क्योंकि यहां पर जो सेल है उसकी ज्यादा ग्रोथ होगी, मेरे कान छोटे हैं, सेल की ग्रोथ पूरी नहीं हुई, समझ में आ रही बात बेटा। तो सेल्स को भी तो डायरेक्शन देनी होती है, भाई तू इधर जा या तू उधर जा, जो डायरेक्शन देगा कौन देगा, वो ये देगा डीएनए, समझ में आ रही है बात बेटा, क्लियर है, बोलो बेटा समझ में आ गया, फाइन। दिस इज द कंसेप्ट ऑफ डीएनए फिंगरप्रिंटिंग, और ये आपका चैप्टर हो गया खत्म। हाँ। ओके बेटा, ग्लोबुलर बोर्ड दे दीजिए, ग्लोबुलर और फाइब्रस प्रोटीन जो है ये तो टाइप है ना, यहां ग्लोब्यूल्स बन रहे हैं या फाइबर्स बन रही हैं, ठीक है, क्लियर हो गया बेटा। तो अब आप इसको करिएगा, लेट्स टेक अ 5 मिनट्स का ब्रेक, देन विल स्टार्ट विद द पी ब्लॉक। ज्यादा टाइम लग गया यार, मुझे लग रहा था मैं खत्म कर दूंगा तीनों, लेकिन हुआ नहीं, चलिए कोई बात नहीं, अब पी ब्लॉक करते हैं बेटा, टेक अ 5 मिनट्स ब्रेक, देन विल स्टार्ट वंस अगेन, ठीक है, लेट्स टेक अ चाय ब्रेक, चलिए जल्दी से चाय ब्रेक दे दीजिए।
Pani, pani. मैं बताता हूँ, रुको. हाँ जी, ओजोन हमने पढ़ लिया था. ओजोन के ऊपर कुछ इम्पोर्टेंट पॉइंट्स है बेटा जो हम लोगों को करने हैं. चले, ओके. अब देखो बेटा, ओजोन के ऊपर कुछ एक दो चीजें जो और इम्पोर्टेंट हैं, वो क्या है? टेलिंग ऑफ मर्करी. तो इसमें क्या होता है बेटा, मर्करी ऑन रिएक्शन विद ओजोन तो मरकरी जो है बेटा ओजोन के साथ कंबाइन करके सब ऑक्साइड बना लेता है, और जो उसका मेनिस्कस बनता है, यानी कि जो सरफेस टेंशन की वजह से, एडहेसिव फोर्सेस की वजह से, कोहेसिव फोर्सेस की वजह से जो मेनिस्कस बनता है वो खत्म हो जाता है. इसको बोला जाता है टेलिंग ऑफ मरकरी. ठीक है. और एक और चीज, तो ये एक रिएक्शन, इसका जो केमिकल प्रॉपर्टीज का रिएक्शन है वो बहुत इंपॉर्टेंट है. KOH जो है बेटा वो O3 के साथ जब कंबाइन करता है तो KO3 बना लेता है. ठीक है. इसको बोला जाता है पोटेशियम ओजोनाइड. एंड व्हाट्स द कॉमन नेम ऑफ इट? इट्स ऑरेंज कलर. सॉरी, पोटेशियम ओजोनाइड. और यही KO3 जो है बेटा ये फिर ब्रेकअप कर जाता है KO2 प्लस हाफ O2 के अंदर. और ये KO2 तो आप लोग जानते ही हैं, ये क्या होता है? पोटेशियम सुपर ऑक्साइड. तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है बेटा, आप लोगों से ये चीज पूछी जा सकती है. दे कैन आस्क यू अबाउट दिस पर्टिकुलर पार्ट. ये एक दो रिएक्शन और इम्पोर्टेंट मेरे को यहाँ पे मिले हैं जो आप लोगों से पूछे जा सकते हैं. वो क्या बेटा? बेरियम परऑक्साइड जो है, अगर आप इसको ओजोन से रिएक्ट करेंगे तो ये बेरियम ऑक्साइड में कन्वर्ट हो जाएगा. दिस इज एन इम्पोर्टेंट रिएक्शन, ये आप लोगों से पूछा जा सकता है प्यारे बच्चों. ठीक है, ये आप लोगों से पूछा जा सकता है. प्लीज इसको चेक कर लें.
बोलो बेटा यहाँ तक कोई दिक्कत एक क्वेश्चन आया मेरे पास सर मरकरी सब ऑक्साइड ऑफ मरकरी क्या है देखो बेटा जब आप HgO बनाते हैं तो यहां पर Hg प्लस टू और ये माइनस टू है ठीक है तो अगर यहां पर ऑक्सीजन इससे कम मिले यानी कि वन की जगह मान लीजिए कि आप बोलते हैं कि वही वन की जगह पर ये 0.5 मिल जाए या 0.75 मिल जाए तो ये हो जाएगा HgO 3/4 तो ये क्या बन जाएगा Hg4O3 तो जो रिक्वायर्ड से कम ऑक्सीजन अगर मिलती है तो उसको सब ऑक्साइड बोला जाता है अभी क्लियर है बोलो बेटा इज दिस क्लियर टू एवरीबॉडी बेटा वाटर और हाइड्रोजन परऑक्साइड के बारे में हमने हाइड्रोजन चैप्टर में पढ़ा हुआ है तो आई एम नॉट पिकिंग अप दैट पर्टिकुलर पार्ट हम सल्फर के बारे में पढ़ रहे हैं तो बेसिकली आपको पता होना चाहिए कि अल्फा और बीटा सल्फर होते हैं आप इसको हीट करेंगे तो अल्फा कैन बी कन्वर्टेड टू बीटा कूल करेंगे तो बीटा कैन बी कन्वर्टेड इनटू अल्फा दैट इज वन बेसिक इन्फॉर्मेशन यू नीड टू नो एसिड का स्ट्रक्चर मैंने आप लोगों को बता दिया था बाकी इसमें ना और मॉड्यूल में चीजें दे रखी हैं जैसे अल्फा बीटा के अलावा एंजल्स सल्फर फिर प्लास्टिक सल्फर फिर कोलोइडल सल्फर तो कोलोइडल सल्फर ठीक है एंजल्स और ये जो प्लास्टिक सल्फर है आप इसको जस्ट रीड आउट कर लीजिएगा ना ये कभी पूछा गया है मैंने तो आज तक कोई क्वेश्चन देखा नहीं है इसके ऊपर ठीक है बाकी सल्फर इज यूज्ड इन वल्कनाइजेशन ऑफ रबर एक ये रिएक्शन है इसके अंदर जब हम H2S की बात करते हैं तो अमोनिया और H2S जब कंबाइन करते हैं तो ये NH4HS बनता है प्यारे बच्चों बेसिकली पॉइंट क्या है दैट H2S विल ब्रेक अप टू गिव यू H+ HS-. तो ये HS इज टेकन बाय अमोनिया तो इसमें बच्चे नॉर्मली क्या करते हैं NH4 होल ट्वाइस एस बना देते हैं जो कि गलत है इट शुड बी NH4HS ठीक है इसको येलो अमोनियम सल्फाइड बोला जाता है बिकॉज येलो इन कलर दिस इज एन इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन ये आप लोगों से पूछा जा सकता है एक सल्फर डाइऑक्साइड के ऊपर आपसे सवाल पूछा जा सकता है देखो बेटा सल्फर की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होती है 3s2 3p4 और ऑक्सीजन की क्या होती है 2s2 2p4 ठीक है तो सल्फर ऑक्सीजन जो इसका जो स्ट्रक्चर होता है बेटा
इसके अंदर आप लोगों से पूछा जाता है कि भाई इसमें कितने पी पाई डी पाई लिंकेजेस हैं, तो ये आप लोगों से सवाल जो है काफी बार पूछा गया है, तो आई एम मेकिंग अप दिस पर्टिकुलर पॉइंट. देखो राइट, तो यहां पर क्या होगा बेटा, ये डी एस पी डी यहां चला गया, ठीक है. तो ये कहां पर आ गया बेटा, ये लोन पेयर में आ गया, ठीक है. अब ऑक्सीजन जो है ये ऐसे, अब ऑक्सीजन के पास तो दो दो लोन पेयर है, तो ये भी लोन पेयर, ये भी लोन पेयर, ठीक है. अब ये जो पी है, ये जो है पी ऑर्बिटल, ये इस पी ऑर्बिटल के साथ जो है वो क्या बना रहा है, एक सिग्मा बॉन्ड बना रहा है. तो सल्फर, ये देखिए, ये पी ऑर्बिटल ऑक्सीजन का और ये सल्फर का, ये मिलके पी पी सिग्मा बॉन्ड बना दिया, ठीक है. ये दूसरे ऑक्सीजन के साथ भी इसने ये किया, पी पी सिग्मा बॉन्ड बना दिया. तो सल्फर का एक तो ये इलेक्ट्रॉन यूज अप हो गया, एक ये इलेक्ट्रॉन यूज अप हो गया, एक और एक दो बचे हुए. अब ये जो इलेक्ट्रॉन है ये ऑक्सीजन के पी ऑर्बिटल के साथ कंबाइन करता है इसके साथ, तो ये क्या बना लेता है, पी पाई डी पाई बॉन्ड. आर यू गेटिंग द पॉइंट. अब एक पी तो एक ऑक्सीजन के पी से जुड़ गया, एक पी सल्फर के डी से जुड़ा, तो इसलिए एक बॉन्ड हो गया पी पाई डी पाई और एक बॉन्ड हो गया पी पाई पी पाई. देखो बेटा ये क्लियर हुआ क्या नहीं हुआ आप लोगों को बताइए. देखो बेटा ऐसे होता है, ठीक है, बोलो. एक ही आएगा ना, दो कैसे आएगा. ओके, ये तो चला गया लोन पेयर में ओके. अब यहां पे सल्फर दो सिग्मा बॉन्ड बना रहा है, तो देखो एक सिग्मा बॉन्ड बनाया यहां पर, जो ऑक्सीजन रखा है उसका 2s2, इसके साथ एक ऑक्सीजन यहां पर है, ये दो सिग्मा बॉन्ड बन गए. बोलो बेटा ये क्लियर है, क्लियर है. अब मान लो ये एक पाई बॉन्ड बनता है, तो देखो ये भी पी ऑर्बिटल है और ये भी पी ऑर्बिटल है, तो ये क्या हो गया, पीपा पीपा ओवरलैप हो गया. और यहां पर देखो ये पी है ये डी है, तो ये क्या हो गया, पीपा डीपा ओवरलैप हो गया. अब बताओ बेटा क्लियर है ये पॉइंट. ठीक है, अब इसमें ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि कौन सा डी ऑर्बिटल जो है इस पाई बॉन्ड के लिए काम आता है, तो डी एक्स जेड इज यूज्ड फॉर द फॉर्मेशन ऑफ द पाई बॉन्ड. डी जेड स्क्वायर नहीं आता, डी एक्स जेड काम आता है, ध्यान रखना इस बात को.
ठीक है. अच्छा, ये इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है. एक SO2 जो होता है बिहेव्स एज बोथ ऑक्सीडाइजिंग एज वेल एज रिड्यूसिंग एजेंट. SO2 शोज ब्लीचिंग एक्शन. तो ब्लीचिंग एक्शन कैसे शो करता है? ऐसे, व्हेन इट डिसॉल्व इन वाटर इट रिलीजेस टू नेसेंट हाइड्रोजन एटम्स. दिस बेसिकली रिड्यूसेस एंड दस ऑफ दिस reduces the species and thus makes it colorless. ठीक है बेटा. लेकिन आप देखिए इतना सारा ऑक्सीजन एयर में प्रेजेंट है तो क्या होता है, ऑक्सीजन जो है वो वापस से उसको ऑक्सीडाइज कर देता है. भाई ये तो हाइड्रोजन है ये रिड्यूस करेगा, लेकिन एटमॉस्फेरिक ऑक्सीजन जो है वो क्या कर देगी, ऑक्सीडाइज. तो क्या होता है, थोड़े दिनों बाद वो ब्लीच का इफेक्ट खत्म हो जाता है. ठीक है, इसीलिए इसके ब्लीच को टेम्परेरी ब्लीच बोला जाता है बेटा. बेटा इनके पाई बॉन्ड की स्ट्रेंथ अलग अलग नॉर्मली नहीं देखी जाती है. पाई बॉन्ड वैसे ही वीक बॉन्ड है ना, पाई तो वैसे ही वीक है. तो वीक में भी कितना वीक, क्योंकि ये तो टूटते बनते रहेंगे ना. ठीक है बिलासपुर सेंटर, ओके. ठीक है, अब इसमें दो चीजें हैं जो आप लोगों को बेटा याद रखनी है. क्या कि अगर आप एक फिल्टर पेपर लें और उस पर आप पोटेशियम डाइक्रोमेट डाल दें एसिडिक मीडियम में, ठीक है फाइन. अब इसको अगर आप सल्फर डाइऑक्साइड से पास कराते हैं ना, इफ यू पास दिस वन थ्रू सल्फर डाइऑक्साइड, तो क्या होता है बेटा, Cr2SO4 होल थ्राइस बन जाता है जो कि ग्रीन कलर का होता है. ठीक है फाइन. तो ये जो फिल्टर पेपर है जिसमें आपने पोटेशियम डाइक्रोमेट डाला, दैट विल टर्न ग्रीन बिकॉज ऑफ द प्रेजेंस ऑफ SO2. ये ध्यान रखना है बेटा, ये पूछा जा सकता है आपसे. दूसरा क्या होता है बेटा कि जो स्टार्च पेपर होता है ना, अब जैसे आपने पोटेशियम आयोडाइड लिया और सल्फर डाइऑक्साइड लिया वाटर के प्रेजेंस में, तो ये क्या करता है, ये आयोडीन रिलीज कर देगा. देखो ना ये प्लस फाइव से किसमें कन्वर्ट हो गया, जीरो, यानी इसको रिड्यूस कर दिया इसने, तो खुद ऑक्सीडाइज हो जाएगा. तो देखो सल्फर जो है वो प्लस फोर से क्या बन गया, KHSO4, क्या हो गया बेटा, प्लस सिक्स. अब ये जो आयोडीन है ना बेटा फाइन, ये turns the starch paper blue. ठीक है ना, आयोडीन जो है अगर पास करते हैं तो स्टार्च पेपर ब्लू हो जाता है ना बेटा उससे. ओके, ऐसे ही बेटा SO3 आता है,
इसमें दो बॉन्ड पी पाई डी पाई हैं। SO3 का साइक्लिक ट्राइमर जो है वो हमसे IIT में पूछा जा चुका है बेटा। इस स्ट्रक्चर में पूछा ये गया था हाउ मेनी SS बॉन्ड्स आर देयर, जीरो SS बॉन्ड्स आर देयर। दिस इज द साइक्लिक ट्राइमर ऑफ ठीक है। SO3 की बेटा प्रॉपर्टीज क्या क्या यूज होंगी, ये SO3 अगर H2SO4 के साथ आप ऐड करेंगे विच इज 98% H2SO4 ठीक है, तो ये H2S2O7 बना लेगा जिसको हम लोग कॉन्सेंट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड बोलते हैं या ओलियम बोला जाता है ठीक है बेटा। तो ये इसकी प्रॉपर्टी इंपॉर्टेंट है। और दूसरा बेटा ये जो है यूरिया के साथ कंबाइन कर जाता है, दिस इज इंपॉर्टेंट, इसको ध्यान रखेंगे बेटा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, प्लस कार्बन डाइऑक्साइड। स्ट्रक्चर इसका देखो ऐसे होगा, ओके इस एसिड का नाम होता है बेटा सल्फामिक एसिड। ऑक्सो एसिड्स ऑफ सल्फर, H2SO3, ये क्या होता है बेटा सल्फ्यूरस एसिड, स्ट्रक्चर तो आप लोगों को पता ही है राइट ओके। अब होता है डाई सल्फ्यूरस एसिड, बट इनका स्ट्रक्चर इसलिए जरूरी है क्योंकि यहां पे सल्फर सल्फर लिंकेज ये लोग पूछ लेते हैं ठीक है, तो इसको प्लीज आप लोग जरा ध्यान से समझ लीजिए क्योंकि मतलब समझना क्या याद कर लीजिए बिकॉज इसके ऊपर क्वेश्चन आएगा। दिस इज डाई सल्फ्यूरस एसिड, ठीक है, इसमें सल्फर सल्फर लिंकेज होती है बेटा। और ये जो ऑक्सीजन सल्फर है ये प्लस फाइव स्टेट में है और ये सल्फर प्लस थ्री स्टेट में, ध्यान रखिए ये इंपॉर्टेंट है, ये आपसे पूछा जा सकता है। अनदर सल्फर से एसिड ऑक्सो एसिड ऑफ सल्फर विच इज हैविंग SS लिंकेज।
अब देखो बेटा 1, 2, 3 मेकिंग 3 बॉन्ड्स और +3, +3 स्टेट. कर लिया बेटा कॉपी. यार जरा स्मार्ट क्लास दिखाना मुझे. हाँ जी, अब मैं बेटा आगे आ रहा हूँ सल्फ्यूरिक एसिड पर. यहाँ पे कॉन्टैक्ट प्रोसेस है फॉर द मैन्युफैक्चर ऑफ सल्फ्यूरिक एसिड. ठीक है, ये एक बार देख लीजिए, प्रोसेस देख लीजिए पूरा का पूरा. देखने से ज्यादा अच्छे से समझ में आएगा. दिखाना भाई, टिप नहीं देना भाई. ऑडियो आ रहा है कि नहीं आ रहा बेटा, जरा चेक करके बता दो फटाफट. Sulfuric acid is the most important of all acids. Sulfuric acid is used in almost all industries. Sulfuric acid is manufactured by a process called contact process. In this process, sulfuric acid. अभी आया? अरे यार ये कम है ना यहाँ पे. देखो आ रही है. इस फाइल को दोबारा से प्ले कर रहा हूँ मैं. मेन स्क्रीन दो. The contact process. In this module, you learn how sulfuric acid is manufactured from sulfur dioxide through the contact process. बेटा आप एक बार प्रोसेस देख लीजिए. आई एम शोइंग इट टू यू विदाउट ऑडियो, क्योंकि ऑडियो में सबटाइटल को पढ़ ही रहा है और कुछ नहीं कर रहा हूं. दिखाओ जरा.
बोर्ड दे दीजिए. हाँ जी, तो बेटा सल्फ्यूरिक एसिड का आपने ये कॉन्टैक्ट प्रोसेस पढ़ लिया, इसके ऊपर क्वेश्चन आप लोगों से पूछा जा सकता है. बाकी इसमें देयर इज नथिंग एल्स व्हिच आई वुड लाइक टू शो. इसको बोला जाता है ऑयल ऑफ विट्रियोल. ठीक है, बेटा देखो मेटल सल्फेट जो होते हैं ना, उनको जब आप हीट करते हैं, इसको बोला जाता है ग्रीन विट्रियोल. इसको जब आप हीट करते हैं, हेयर यू गेट H2SO एंड दैट इज व्हाई इट इज टर्म्ड एज ऑयल ऑफ विट्रियोल. क्लियर है प्यारे बच्चों? ठीक है, इसमें एक छोटा सा पार्ट और है, H2SO3 का. ठीक है, इसको बोला जाता है बेटा थायोसल्फ्यूरिक एसिड. थायोसल्फ्यूरिक एसिड. अब इसका जो स्ट्रक्चर है ना, उसके ऊपर काफी जो है लड़ाई झगड़े हो चुके हैं कि भाई कैसे बनता है. कुछ बोलते हैं ऐसे बनता है, ठीक है, कुछ कहते हैं नहीं सल्फर सल्फर डबल बॉन्ड होता है. बट जो सबसे ज्यादा सूटेड स्ट्रक्चर मिला है वो यही है बेटा. यहां पर ये सल्फर जो है प्लस फोर स्टेट में ले लेते हैं और ये माइनस टू स्टेट में ले लेते हैं, बिकॉज ये सल्फर दो इलेक्ट्रॉन गेन कर रहा है. ठीक है, कोऑर्डिनेट बॉन्ड बन रहा था, इस तरीके से स्ट्रक्चर ले लिया जाता है. ठीक है, कुछ केसेस में वो कहते हैं कि नहीं जी ये वाला स्ट्रक्चर जो है वो आप लीजिए, यहां पे सल्फर जो है वो प्लस फोर है और सॉरी ये जीरो है और ये मैंने थोड़ा गलत बनाया है, प्लस सिक्स और माइनस टू. ये दो पॉसिबिलिटीज होती हैं बेटा. कुछ लोग कहते हैं जी ये सल्फर प्लस फोर है, ये सल्फर जीरो है, ये कहता है प्लस सिक्स या माइनस टू. अब दोनों के अपने अपने तर्क हैं. कुछ ही कहते हैं कि देखो भाई सल्फर सल्फर के बीच में तो पर लिंकेज है तो कोई बॉन्ड बनना ही नहीं है, तो ये सल्फर में तो स्टेट होना ही नहीं चाहिए. कुछ कहते हैं भाई सल्फर जो है ये तो अपने इलेक्ट्रॉन दे रहा है तो इट शुड हैव पॉजिटिव चार्ज. लेकिन फिर सवाल ये उठता है भाई ये वाला सल्फर इस सल्फर से ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव कैसे है? होना तो उल्टा चाहिए. दिस सल्फर इज बॉन्डेड टू ऑक्सीजन सो दिस शुड बी मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव देन दिस वन. सो हाउ कम दिस इज हैविंग प्लस चार्ज, दिस इज हैविंग माइनस चार्ज? तो बड़ा इशू है. अभी तो कोई परमानेंट सोल्यूशन आया नहीं, इसलिए हमने मॉड्यूल में भी नहीं डाला इस चीज को. ज्यादा एक्सेप्टेड जो है वो ये है, दिस इज अ मोर एक्सेप्टेड वर्जन. ठीक है बेटा, फाइन, ओके. अब ये जो सल्फ्यूरिक मतलब थायोसल्फ्यूरिक एसिड है प्यारे बच्चों, ये थायोसल्फ्यूरिक एसिड जो है इसका जो सॉल्ट है Na2S2O3 दैट इज सोडियम थायोसल्फेट, इसको हम लोग हाइपो बोलते हैं. और ये आयोडोमीट्री में बहुत काम आता है क्योंकि ये बना लेता है Na2S4O6. ठीक है, अभी Na2S4O6 ये हमने 11th क्लास में पढ़ा हुआ है. इफ यू रिमेम्बर इसका स्ट्रक्चर ऐसे होता है बेटा. यहाँ पे स्ट्रक्चर बेस्ड क्वेश्चन, ऑक्सीडेशन बेस्ड क्वेश्चन जो है वो थोड़े से ज्यादा पूछे जा सकते हैं. ये दोनों जीरो हैं,
ये प्लस 5 और ये भी प्लस 5 है बेटा. ठीक है बेटा, कोऑर्डिनेट बॉन्ड जो है वो आप इस तरीके से दिखा सकते हैं. ये देखिए ऐसे, ये कोऑर्डिनेट बॉन्ड है तो सल्फर सल्फर लिंक के जा गए. ओके फाइन. अच्छा ये जो हाइपो है इसका यूज होता है बेटा, ये यूज किया जाता है. अब तो खैर कहाँ यूज होता है, वो पहले जो फोटोग्राफी की फिल्म्स होती थी उस पे जो सिल्वर की लेयर होती थी उसको रिमूव करने के लिए हम इसका इस्तेमाल किया करते थे बेटा. ठीक है ना, तो अब नहीं होता है क्योंकि जब ये Na2S2O3 को AgBr से आप रिएक्ट करते हैं ना बेटा, तो ये Ag2S2O3 बना लेता है और ये प्रेसिपिटेट कर जाता है. तो ये सिल्वर ब्रोमाइड यूज होता था ना. वाई देर इज नो कोऑर्डिनेट बेटा, देखो इसका स्ट्रक्चर डिबेटेबल है. जब अभी तक हम किसी कंक्लूजन पर नहीं पहुंचे तो हम क्यों डिबेट करें यार, छोड़ो ना, अननेसेसरी वेस्टेज ऑफ टाइम है, यू वोंट गेट एनीथिंग आउट ऑफ इट. ठीक है, नेक्स्ट स्ट्रक्चर है आपके पास डायथायोनिक एसिड H2S2O6. ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ पे बेटा सल्फर सल्फर लिंकेज है, ये लोग बार बार इस चीज को पूछते हैं तो आपको इसका ध्यान रखना पड़ेगा थोड़ा. ठीक है, दिस इज डायथायोनिक एसिड, सल्फर सल्फर लिंकेज है बेटा यहाँ पे. तो ये भी प्लस 5 स्टेट में है और ये भी प्लस 5 स्टेट में, ध्यान रखना. एक्चुअली इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में ये जो बहुत ज्यादा एक्सेस है ना, ये पी ब्लॉक वाला, यही बल्की करता है. अदरवाइज इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री इतनी बल्की नहीं है. आप देखेंगे कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री बड़े आराम से हो जाएगा आप लोगों से, बड़े प्यार से, कोई दिक्कत नहीं आएगी. यहां दिक्कत आती है. अब देखो इसमें एक ये बनाया इन्होंने पॉलीथायोनिक एसिड. ये क्या होता है, अगर सल्फर ज्यादा हो जाए तो उसको पॉलीथायोनिक एसिड बोल देते हैं. दिस इज पॉलीथायोनिक एसिड. अरे सॉरी, ठीक है. बाकी ये तो मैंने आपको 11th क्लास में ही करा दिया था बेटा. कौन सा, परोक्सो एसिड. जहां ये परोक्साइड लिंकेज है ना बेटा, इसको बोलते हैं परोक्सो एसिड.
हाँ, मैं कह रहा था बेटा कि आपने अगर सीआईडी देखा हो तो उसमें एक डॉक्टर सालुंके हैं, है ना, उनकी लैब में हमेशा एक ना राउंड बॉटम फ्लास्क के अंदर डीप वॉलेट कलर का कुछ लिक्विड सा रखा रहता है, गैशियस या फ्यूम्स दिखा रखी होती है, वो नथिंग इज दैट इज दैट्स नथिंग बट आयोडीन। बैंगन होता है ना ब्रिंजल, ब्रिंजल के ऊपर जो कलर होता है दैट इज डीप वॉलेट, तो वो काला और काफी डीप ब्लू होता है। आयोडीन हमारी सेहत के लिए बहुत अच्छा होता है, इसलिए सब लोगों को बैंगन खाना चाहिए, बैंगन का भरता खाओ, ठीक है, बहुत टेस्टी होता है, और शलगम खाओ, ठीक है, शलगम के ऊपर जो टर्निप जिसको बोलते हैं उसके ऊपर होता है ना थोड़ा सा डीप वॉलेट कलर, इट्स वेरी गुड फॉर आवर हेल्थ, ठीक है, थायराइड को मेंटेन करने के काम आता है आयोडीन, ओके, इसीलिए आयोडाइज्ड सॉल्ट दिया जाता है बिकॉज हमारे फूड आइटम से बहुत कम मिलता है, ठीक है, तो इसलिए नमक में आयोडीन मिला दिया जाता है कि भाई जितनी आयोडीन की बॉडी को रिक्वायरमेंट है उतनी उसको पूरी मिलती रहे। क्लियर है बेटा? ठीक है। अब देखो बेटा यहाँ पे ये जो हर एक गैस है ना ये कुछ ना कुछ चमत्कारी टाइप का रिएक्शन शो करता है, ठीक है, क्या है, जैसे देखो फ्लोरीन है, भाई साहब मार्कर ही खत्म हो गया, जैसे फ्लोरीन है। अब फ्लोरीन जो है बेटा इसको अगर मैं जैसे हाइड्रोफ्लोरिक एसिड होता है HF, इसको अगर मैं KF के साथ रिएक्ट कराता हूं तो ये KHF2 बन जाता है, ठीक है, और यहां प्लस चार्ज है माइनस चार्ज है, तो ये KHF2 कैसे बनता है, ये क्या है, हाइड्रोजन बॉन्डिंग, समझ में आ रही है बात बेटा, क्या है ये, हाइड्रोजन बॉन्डिंग। अब इसमें अभी चीज पूछी जा चुकी है तो और बहुत आसान लगती है लोगों को, तो मुझे नहीं लगता कि इसको दोबारा वो लोग पूछेंगे, लेकिन अगर पूछेंगे तो आपको पता होना चाहिए, ये इंपॉर्टेंट है हमें, KHF2 के अंदर अगर आप लोग पोटेशियम फ्लोराइड मिला करके इसका इलेक्ट्रोलाइसिस कर दें तो आपको फ्लोरीन गैस मिल जाती है, ठीक है, देन यू विल गेट फ्लोरीन, ये मेथड ऑफ प्रिपरेशन ऑफ फ्लोरीन होता है बेटा, ठीक है, तो इसको ध्यान रखना। अच्छा, क्लोरीन जो है वो NaOH के साथ रिएक्ट कराइए कोल्ड कंडीशन के अंदर तो Cl- मिलेगा, इसी क्लोरीन को NaOH हॉट और कोल्ड डाइल्यूट, और ये हॉट कॉन्सेंट्रेटेड अगर है तो Cl3- मिलता है, नहीं नहीं एक मिनट, Cl- ही तो मिलता है, यहां पर डिस्प्रोपोर्शनेशन हो जाएगा, मैं गलत कर रहा हूं, ये डिस्प्रोपोर्शनेशन रिएक्शन, आई वॉज रॉन्ग, ये एग्जाम में काफी बार पूछा जा चुका है, डिस्प्रोपोर्शनेशन, ठीक है, इसी तरीके से ब्रोमीन को आप डाल दीजिए, ये डाइल्यूट मीडियम में रिएक्ट कर जाएगा,
I2 जो है वो खुद के साथ कंबाइन करके I3I- बना लेता है, ये sp3d हाइब्रिडाइज्ड होता है, लीनियर शेप होती है। वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन एट नाइन टेन इलेवन, छह लोन पेयर और इसके साथ दो होगा ना, एक दो तीन चार पांच, तो थ्री प्लस सिक्स प्लस सिक्स 18 लोन पेयर होते हैं बेटा इसके पास, नहीं 18 लोन पेयर नहीं, 9 लोन पेयर होते हैं इसके पास। ये सवाल तक पूछा जा चुका है, I3-N में लोन पेयर कितने होते हैं। तो देखो 6, एक से बॉन्ड बना लिया, 6 एक से बॉन्ड बना लिया, अब इसके पास टोटल 7 इलेक्ट्रॉन थे, 2 से बॉन्ड बन गया, बने 5, एक माइनस चार्ज आ गया 6, तो 6 यानी कि 3 लोन पेयर, तो टोटल 9 लोन पेयर होते हैं I3-N के अंदर। ये पूछ सकते हैं आप लोगों से, भैया ये मेरा व्हाट्सएप उड़ा दिया तुम लोगों ने। अब बेटा हेलो एसिड्स की अगर बात किया जाए, और कंजुगेट बेस की अगर बात किया जाए, ठीक है, HF जो होता है दैट कैन ऑल्सो एग्जिस्ट एज H2F2 ड्यू टू हाइड्रोजन बॉन्डिंग। इसमें इंपॉर्टेंट रिएक्शन क्या होता है बेटा, ये सिलिका जो है ना SiO2, आप अगर इसके साथ HF को रिएक्शन कराते हैं तो क्या हो जाएगा बेटा, एचिंग ऑफ ग्लास इसको बोला जाता है, तो ये बन जाएगा SiF6-2-। तो 6 फ्लोरीन लिए ना आपने, यहां पे 3H2O बन गया, ठीक है फाइन। तो अब आप बताओ कि क्या आप HF को ग्लास बॉटल में स्टोर कर सकते हो, तो आप लोग नहीं सर कैसे करेंगे, लेकिन अगर करना हो तो क्या किया जाता है, अगर करना हो तो पोटेशियम फ्लोराइड के साथ रिएक्ट कराओ, KHF2 बनाओ और उसके बाद इसको जो है आप स्टोर करके रख सकते हैं। फिर क्या है, इसमें पोटेशियम फ्लोराइड डालो, इलेक्ट्रोलिसिस कराओ, फ्लोरिन मिलेगा, फ्लोरिन को हाइड्रोजन के साथ रिएक्शन करा दो, HF मिल जाता है, ठीक है। क्या करना है, अबे मैंने बताया ना KHF2 जो है ये KF के साथ रिएक्शन करा के फ्लोरीन बनेगा, इस फ्लोरीन को डार्क में भी अगर आप हाइड्रोजन के साथ कंबाइन करा दोगे तो HF बना लेगा। अगर लेबोरेटरी में रखना है तो इस तरीके से रखा जाएगा, या तो वैक्स की बोतल बनानी पड़ेगी लाइक दैट, ठीक है। या इट इज ड्यू टू I2।
रानिया सेंटर बेटा जो सवाल आपने पूछा है आई वुड रिक्वेस्ट यू टू गिव मी अ कॉल टू डिस्कस ओवर दैट पर्टिकुलर पॉइंट. ठीक है, अभी जरा इसको स्टडी कर लेते हैं हम लोग, बिकॉज ये एक बड़ा ही ट्रिकी क्वेश्चन होता है. सर रिवीजन करेंगे क्या नहीं? बेटा अभी आपके प्री बोर्ड शुरू होने वाले हैं, फिर क्या होगा, कुछ रिवीजन क्लासेस रखेंगे हम लोग, सारा चीजें रिवाइज करेंगे. लेकिन क्या होता है ना, कुछ बच्चे कहते हैं सर आप हमें पढ़ने का भी टाइम दोगे कि नहीं दोगे, तो बड़ा ही ना ये एक बड़ा वो होता है, स्ट्रेन सा पीरियड होता है एग्जाम से पहले का. कुछ बच्चे कहते हैं सर सेल्फ स्टडी का टाइम नहीं दिया आपने, कुछ बच्चे कहते हैं सर आप रिवीजन करा दो. अब होता क्या है, जो बच्चे ये कहते हैं रिवीजन करा दो, वो नॉर्मली वो बच्चे होते हैं जिन्होंने पढ़ाई नहीं करी होती या भूल चुके होते हैं बिल्कुल, तो वो रिवीजन नहीं चाहते, वो चाहते हैं कि सर दोबारा से पढ़ा दो सारा का सारा. कोई दिक्कत नहीं यार, दोबारा से पढ़ लो, लेकिन मैं ये चाहता हूं कि हम सब लोग एक क्लियर कट मैंडेट बनाए कि हम क्या करने वाले हैं. क्योंकि जब रिवीजन होती है तो क्वेश्चंस डिस्कस होंगे, कॉन्सेप्ट्स बीच बीच में बताए जाएंगे, जब दोबारा से पढ़ाओ तो फिर दोबारा से पढ़ने वाली बात आती है. अब आप लोगों के पास जब एक पार है कि आप वीडियो आर्काइव देख सकते हैं, तो मेरा सजेशन ये रहेगा कि सब लोग, मैं एक टाइम टेबल आप लोगों के साथ शेयर करूंगा और मैं चाहूंगा कि उस टाइम टेबल के हिसाब से हम सब लोग जो है मिल करके कि सर ये चैप्टर देखो बड़ा इंपॉर्टेंट था और इसके अंदर ये दिक्कत आ रही थी तो ये करा दो, तो इस तरीके से तो रिवीजन हो जाएगी. लेकिन अगर आप बोलोगे नहीं सर बोर्स थ्योरी के पोस्टुलेट लिखाओ तो कैसे होगा, है ना? ठीक है, इसलिए एक बार कॉल कर लेना. लेट्स नॉट वेस्ट मोर टाइम ऑन दिस डिस्कशन. आई होप माई पॉइंट इज क्लियर टू एवरीबॉडी. ठीक है, ओके. अच्छा, अब HCl जो होता है बेटा, ये जब बनता है ना तो इसमें थोड़ा सा मॉइस्चर होता है, तो इसको ड्राई करने के लिए हम लोग कैल्शियम ऑक्साइड या P2O5 का यूज नहीं कर सकते हैं. ये होते तो डिहाइड्रेटिंग एजेंट है, लेकिन हम इसका यूज नहीं कर सकते. क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि HCl रिएक्ट कर जाता है, या CaCl2 बना लेगा या POCl3 बना लेगा. तो HCl कैन नॉट बी ड्राइड ओवर दीज. ये डिहाइड्रेटिंग एजेंट होते हैं लेकिन HCl को ड्राई नहीं कर पाते. ठीक है ना बेटा? तो HCl को ड्राई कैसे करोगे? HCl को ड्राई करने के लिए H2SO4 पास करना पड़ता है, जो उसके वेपर्स को एब्जॉर्ब कर लेगा. ठीक है, एक्वारीजी आप लोगों को पता है. अब बेटा ऑक्साइड्स में ना यहाँ तीन ऑक्साइड्स आपको देखने को मिलती हैं, Cl2O, ClO2, Cl2O6. ठीक है, दिस इज डाइक्लोरो ऑक्साइड, दिस इज क्लोरीन डाइऑक्साइड. ये बेटा डाइमराइज नहीं करती है, ध्यान रखना. ClO2, ClO2 जो होता है इसका स्ट्रक्चर कुछ इस तरीके से होता है, इसमें ऑड इलेक्ट्रॉन्स होते हैं लेकिन ये रेजोनेट करता रहता है, ऐसा होता है. तो इट डज नॉट डाइमराइज, याद रखना. ClO2 कभी भी डाइमराइज नहीं करेगा. ठीक है, Cl2O6 का स्ट्रक्चर बेटा वैसे तो हम लोग ऐसे बना लेते हैं लेकिन हमें पता नहीं है एग्जैक्टली स्ट्रक्चर कैसा होता है, तो इसका स्ट्रक्चर वैसे आज तक कभी पूछा भी नहीं गया है. डाइक्लोरीन हेक्साऑक्साइड नाम होगा बेटा इसका. इसमें रिएक्शन देखो, इसको अगर पानी में डालोगे आप तो HOCl बनेगा, ऑक्सो एसिड. ठीक है, को अगर आप अमोनिया से पास करेंगे तो नाइट्रोजन गैस बनेगी और नाइट्रोजन गैस के साथ साथ अमोनियम क्लोराइड बनेगा. ये एक इंपॉर्टेंट रिएक्शन है बेटा, इसका ध्यान रखना. इसको पानी में डालेंगे तो
मिक्स ऑक्साइड है HClO3 और HClO2 मिलेगा, इसीलिए इसको मिक्स ऑक्साइड बोला जाएगा। बाकी कुछ नहीं है। इसको जब आप पानी में डालेंगे तो यहां पर HClO3 प्लस HClO4 मिलता है। Cl2O7 बेटा बीच में ऑक्सीजन बॉन्ड आ जाएगा, बाकी तो Cl2O6 वाली स्ट्रक्चर है। इसमें पानी डालोगे तो HClO4 ही मिलेगा, परक्लोरिक एसिड। ठीक है। अच्छा, इनके जो ऑक्सो एसिड्स हैं ये पता नहीं कितनी बार ये सवाल पूछा जा चुका है। परक्लोरिक एसिड, क्लोरिक एसिड, क्लोरस एसिड, हाइपोक्लोरस एसिड। पता नहीं कितनी बार ये क्वेश्चन पूछा, ये ऐसा सवाल है जेई में चार बार पूछा जा चुका है। इसमें एक स्टेबिलिटी ऑर्डर ऐसे तो कभी पूछा नहीं है, लेकिन बता देते हैं। क्लोरीन वाला जो हाइपोहैलस एसिड है ना बेटा, ये सबसे ज्यादा स्टेबल होता है। क्यों स्टेबल होता है? क्योंकि यहाँ पे ना एक बैक बॉन्डिंग हो जाता है ऑक्सीजन और क्लोरीन के बीच में। अब जितना छोटा साइज होगा उतना बढ़िया बैक बॉन्डिंग हो जाएगा, लेकिन इसके अंदर ऐसा नहीं हो पाता। HUF के केस में ऐसा नहीं हो पाता क्योंकि फ्लोरीन जो है वो कोई दूसरा बॉन्ड नहीं बनाएगा, वो सिंगल बॉन्ड बना रहा है, बहुत छोटा साइज है, वो कभी भी बैक बॉन्डिंग उसके साथ शो नहीं कर पाएगा। तो बाकी सब में बैक बॉन्डिंग हो जाती है। अब बैक बॉन्डिंग होती है, देखो क्लोरीन का साइज छोटा है तो पाई ओवरलैप स्ट्रांग हो जाएगा, फिर ब्रोमीन में जो पाई ओवरलैप है वो थोड़ा वीक होगा, आयोडीन और वीक हो जाएगा, लेकिन HUF में बनेगा नहीं। तो ये ऑर्डर ध्यान में रखना, पूछा नहीं है लेकिन हो सकता है पूछ लिया है आप लोगों से। इसके बाद आता है बेटा इंटर हेलोजन कंपाउंड्स। जो इंटर हेलोजन कंपाउंड्स हैं दे आर लाइक एक्स एक्स डैश, तो इसका साइज लार्ज होना चाहिए ऐसे, और इसका अगर स्मॉल होगा तो एन की वैल्यू हाई होगी। जैसे देखो आयोडीन का साइज लार्ज है, फ्लोरीन का स्मॉल है तो IF7 हो गया, ब्रोमीन का साइज थोड़ा छोटा हुआ तो ये 5 हो गया, क्लोरीन का साइज और छोटा हुआ तो ये 3 हो गया।
ठीक है. ये जो इंटरहाइड्रोजन कंपाउंड्स होते हैं ना, दे आर, इसमें हाइब्रिडाइजेशन पूछी जाती है, नंबर ऑफ लोन पेयर पूछे जाते हैं, स्ट्रक्चर पूछा जाता है. इंटरहैलोजन कंपाउंड्स आर मोर स्टेबल, मोर रिएक्टिव. Due to weak X-X-dash bond. ठीक है, ये दो पॉइंट ध्यान में रख लेना बस आप, पहला ये और दूसरा ये. इसके बाद आता है बेटा ये सीडो हैलाइड्स, ये काफी बार पूछा जा चुका है. इसकी एक बेसिक कंडीशन होती है कि यूनिवेलेंट होना चाहिए, चार्ज एक ही होना चाहिए, और कम से कम विद एटलीस्ट वन नाइट्रोजन एटम इसमें होना चाहिए. और सीधी सी बात है बेटा, टोटल इलेक्ट्रॉन्स उतने होने चाहिए जितने हैलोजन्स के पास होते हैं. सीधी सी बात है, यानी कि दे शुड कॉरेस्पॉन्ड टू एफ माइनस, सी एल माइनस, बी आर माइनस, आई माइनस. बस से फॉर एग्जाम्पल कौन कौन से है बेटा, जैसे देखो सी एन माइनस आइन है. अब सी एन माइनस आइन कैसे बनेगा, देखो इसके पास टोटल इलेक्ट्रॉन कितने हैं, छह. इसके पास कितने हैं, सात. बोलो है कि नहीं. और ये आ गया तो कितने हो गए, चौदह इलेक्ट्रॉन हो गए. बोलो बेटा, बोलो भाई रानिया सेंटर. बेटा मैंने ये बोला, देखो यहां पे समझाया ना, अगर इसका साइज बड़ा हुआ, इसका साइज छोटा हुआ, तो इसका वैल्यू हाई हो जाएगा. तो सबसे बड़ा आयोडीन है, सबसे छोटा फ्लोरीन है, तो एन की वैल्यू सात हो गई. अब जैसे जैसे आप साइज बड़ा करते चले गए, एफ की वैल्यू कम होती जा रही है. अब समझ में आ रहा है, बोलो बेटा. ठीक है, तो अब देखो बेटा ये सी एन माइनस आइन है, फाइन. अब आप इसको सी एल माइनस आइन या एफ माइनस आइन के तरीके से देखो, क्लोरीन के पास इलेक्ट्रॉन कितने होते हैं बेटा, हाउ मेनी इलेक्ट्रॉन्स क्लोरीन इज हैविंग, 17. एक गेन कर लिया, कितने होगा, 18. तो आप बोलोगे सर ये तो 14 है. अच्छा इसको देखो, ये 9 + 1 = 10, ये 10 है. सर ये तो कुछ बात नहीं बन रही, ये तो बात नहीं बनी यहां पे हमारा. तो क्या होता है, ये जो तरीका होता है ना, हमेशा आपको कंफ्यूज करता है, क्योंकि इससे आंसर आएगा ही नहीं. अब आप इसको इस तरीके से देखो, कार्बन के पास कितने इलेक्ट्रॉन, नाइट्रोजन के पास कितने इलेक्ट्रॉन. तो अभी क्या होगा, यहां पांच इलेक्ट्रॉन है. अब इस ये क्या करता है, ये देखो ये सीएन है, इसको ऐसे समझें तो ज्यादा बेटर रहेगा. कार्बन के पास इलेक्ट्रॉन 1, 2, 3, 4 इसके पास है, 1, 2, 3 इसके पास दो. अब देखो ऑक्टेट नाइट्रोजन का कंप्लीट, कार्बन का कंप्लीट. अभी ये हाइड्रोजन यहां से हटा दो तो कार्बन के ऊपर क्या आ गया, माइनस चार्ज. ये है सीएन माइनस आयन, ऑक्टेट कंप्लीट है. एफ माइनस की बात करें, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ये माइनस चार्ज, ऑक्टेट कंप्लीट.
यहां भी ऑक्टेट कंप्लीट, यहां भी ऑक्टेट कंप्लीट, इस तरीके से ये रिजेंबल करता है। समझ में आ गई बात बेटा? तो CN- आयन हो गया, SCN- आयन हो गया, एजाइड आयन हो गया, ठीक है बेटा। तो ये सारे के सारे जो हैं ये क्या होते हैं, सीरो हैलाइड्स कहलाते हैं, ठीक है। अब जैसे CN- आयन है तो CN- आयन जो है इट कैन फॉर्म दिस, इस तरीके से एग्जिस्ट कर सकता है बेटा, ठीक है, वो भी कर सकता है। बोलो बेटा, क्लियर हो रही है बात? ओके, दीज आर कॉल्ड एज सीरो हैलाइड्स। ओके, चलिए अब देखिए, जो हेलोजन्स हैं उसके अंदर ये टेबल मैं आप लोगों को दे रहा हूं जो आपको नोट करनी है, जो सबसे इंपॉर्टेंट है, ये दिखाइए जरा। अब तक जितने क्वेश्चन आए इसी टेबल से आए, इससे बाहर क्वेश्चन नहीं आया हेलोजन्स के ऊपर, सॉरी नोबल गैसेस के ऊपर। ये टेबल बेटा आप लोगों को ध्यान में रखनी है बस। एक्सी और ज़ेनॉन और फ्लोरीन जब कंबाइन करेंगे, अगर एक्सेस एक्सी होगा तो एक्सी एफ टू बनेगा, 1:5 मिक्सचर में एक्सी एफ फोर बनेगा, 1:20 में एक्सी एफ सिक्स बनेगा। अब XCF2 को जब वाटर से रिएक्ट करोगे तो क्या बनेगा, NO से रिएक्ट करोगे तो क्या बनेगा, XCF4 को वाटर से रिएक्ट करोगे क्या बनेगा, दिस ये पूरे रिएक्शंस आपको रट्टा मारने हैं, ठीक है, ये पूरे रिएक्शंस आपको रट्टा मारने हैं। XCO3 का हाइब्रिडाइजेशन क्या है, XCOF4 का क्या है, XCO2F2O का क्या है, XCO3 का क्या है, XCO6F4- का क्या है, ये सब आपको याद करना है बेटा, ठीक है बेटा। So this is all about your P block elements. Super center, happy beta? ठीक है, अब इसके आप doubts ले आएगा तो next class में हम लोग doubt discuss कर लेंगे, और मैं इसके बाद coordination compound शुरू करूंगा, ठीक है। Coordination compound करें या polymers कर लें, पहले polymers और chemistry in everyday life खत्म कर लेते हैं, उसके बाद coordination करते हैं, ठीक है। बोर्ड दे दीजिए, इसके बाद पॉलीमर्स और केमिस्ट्री इन एवरीडे लाइफ खत्म करेंगे, फिर हम कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स के ऊपर आएंगे। तो आज है मंडे, वेंसडे को मेरी क्लास है ना, ठीक है। तो वेंसडे को हम लोगों का टारगेट होगा पॉलीमर्स और एंड केमिस्ट्री इन एवरीडे लाइफ। ज्यादा लंबा टारगेट नहीं लेते, होता ही नहीं पूरा यार। तो पॉलीमर्स और केमिस्ट्री इन एवरीडे लाइफ ये दो हो जाएंगे हमारे, दैट आई एम श्योर ऑफ। तो वेंसडे को कम से कम ये दो चैप्टर हम लोगों को खत्म करने हैं, सो दैट सैटरडे वी कैन डू कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री, ठीक है, फाइन। सैटरडे वैसे करवा चाहते हो, छुट्टी नहीं है, चलो ठीक है बेटा, ओके। चलिए बोर्ड दे दीजिए, ओके, फुल स्क्रीन बोर्ड दे दीजिए। थैंक्स फॉर कोऑपरेटिंग एंड अटेंडिंग इन सच लॉन्ग क्लासेस, ओके। आई सी यू ऑन वेडनेसडे, गॉड ब्लेस ऑल ऑफ यू, बाय बाय।